टॉपिक था मोलर प्रेगनेंसी। तो जी उसका एक सर ने कहा था कि सिनेरियो लेके आना है, तो वो मैंने एक बनाया था सिनेरियो। अ 22 ईयर ठीक ओल्ड वुमेन है। प्रेजेंट्स इन द रियल केस है अर्ली ये, प्रेगनेंसी। रियल केस है ये। नहीं मैडम, मैं रियल केस नहीं है, अच्छा, मैंने वैसे ही बनाया आपने है उसको बनाया हुआ लेके। है जी अपने हिसाब से, ठीक है। मतलब वो तो ठीक है, जो आप अपनी तरफ से सिनेरियो, खास तौर पे वो चीजें जो आप डिस्कस करना चाहते हैं, आप उसके हिसाब से एक सिनेरियो बिल्डअप कर सकते हैं। लेकिन उसमें जो थोड़ी सी ए टिपिकल केस प्रेजेंटेशंस होती हैं, या जो जो बल्कि की हर दफा ही मैं बात करती हूँ कि जो रियल लाइफ सिनेरियोज होते हैं, जो आप लोगों ने डिफरेंट जरा ए टिपिकल फॉर्म में देखे हुए हों, तो बेहतर होता है कि थोड़ा सा हम उनको भी टच कर लिया करें, कि जो चले आपके जी सिनेरियो के मैडम, साथ आप बीच डील में करते हैं। इनपुट दे दीजिएगा। जी जी बताइए, शुरू करें। अ 22 ईयर ओल्ड वुमेन प्रेजेंट्स इन द अर्ली प्रेगनेंसी असेसमेंट यूनिट एट 12 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी विद वजाइनल ब्लीडिंग। हर पेल्विक स्कैन हैज रिवील्ड द फॉलोइंग फाइंडिंग्स: एन एनलार्ज यूट्रस विद नो एविडेंस ऑफ अ जेस्टेशनल सैक और फीटस, बट मल्टीपल एकोज विच आर सजेस्टिव ऑफ अ मोलर प्रेगनेंसी। ठीक है, चलें अब इसमें शुरू करें। I will introduce myself to the patient, then ask her biodata. In history, I will ask her that how long is she married for. I will ask her about her last date of menstrual period, her gravidity, paridity, or any abortion. And the gestational age is mentioned in the scenario. It is 12 weeks. I will ask her about the details of her presenting complaints. That is the vaginal bleeding. That since how long is she having the bleeding? Is it fresh or dark? What is the amount of bleeding? Are there any clots or bubbles she has noticed? How many number of pads per day has she been using? Is the bleeding associated with flooding? Does she have to wake up at night for that due to that bleeding? Is the bleeding continuous or intermittent? If it is intermittent, then how many episodes has she gotten so far? Is the bleeding associated with abdominal pain? Are there any precipitating factors like coitus, heavy weightlifting, or abdominal trauma? And I will also ask her that whether she has history of any seizures or right hypochondrial pain or History flank of pain. what? History of Madam, what? seizures. जी, Seizures, madam. Fits. फिट्स। अच्छा, सीजर्स, ठीक है, ठीक। और Fits, right hypochondrial pain, flank pain, hematuria, hemoptysis, or hematochezia. And then I will ask her that whether her pregnancy is planned or unplanned. Is it spontaneous or she conceived with ovulation induction? How was her pregnancy confirmed? Is there any history of folic acid intake, a history of nausea, vomiting, or hyperemesis gravidarum? If hyperemesis gravidarum is positive, then did she have any hospital stay? What was the duration and what treatment did she get? History of fever or flu or any paravaginal discharge? Is there any history of raised BP or previous any such history or family history, or has she gotten any consultation with the doctor so far? And if yes, what tests have done, and how has her pregnancy been? And in the past obstetrical history, she is primi gravida. And in the gynecological history, age of her menarche, history of heavy menstrual bleeding, pattern of her menstrual cycle, intermenstrual bleeding, postcoital bleeding, history of any pap smear or contraception she has taken, history of dysmenorrhea or dyspareunia. Then in the past medical and surgical history, I will ask about diabetes, hypertension, asthma, TB, hepatitis, or any surgery she has gotten. And in the family history, I will ask for diabetes, hypertension, thyroid, and any history of cancer in her family. Then in the personal history, I will ask about her occupation and her socioeconomic status. Then I will take her drug history, that any drug she has been taking or she is allergic to any medicine. Then in the examination, general physical examination, I will look for pallor, BMI, and I will take her vitals, blood pressure, pulse, respiratory rate, temperature, and look for jaundice, thyroid, any palpable lymph nodes. Then in the systemic examination, I will do the breast examination, chest exam. I will auscultate her chest and auscultate her heart.
एंड देन इन द पैर एब्डोमिनल एग्जामिनेशन आई विल लुक फॉर एनी स्टार मार्क्स, ट्राया, विजिबल पल्सेशंस और एनी विजिबल स्वेलिंग ऑन द एब्डोमिन. देन आई विल लुक फॉर एनी टेंडरनेस एंड आई विल लुक फॉर द सिंफिजियोफंडल हाइट, इज डज इट कोरेस्पॉन्ड टू द डेट्स और इफ इट इज लार्ज देन दैट. एंड देन इन द पर स्पेक्ट्रम एग्जामिनेशन आई विल लुक फॉर द वल्वो वजाइना एंड द सर्विक्स एंड आई विल रूल आउट द लोकल कॉजेज ऑफ ब्लीडिंग, दैट इज देयर एनी पॉलिप और एक्टपी, और देन आई विल ऑल्सो सी इफ देयर आर एनी वेजिकल्स प्रेजेंट विद द ब्लीडिंग. एंड इन द इन्वेस्टिगेशन आई विल फर्स्ट ऑफ ऑल डू द बेसलाइन इन्वेस्टिगेशन, हर ब्लड ग्रुप एंड आर एच फैक्टर एंड कंप्लीट ब्लड काउंट. And if she is Rh negative, then I will give her injection NTD in this case. And if her hemoglobin is less, I will optimize her hemoglobin and bring it to at least 11 grams per deciliter. I will look for total leukocyte count and platelet count. And if the platelets are abnormal, then I will do the PT and APTT of the patient, blood sugar fasting, hepatitis B surface antigen, NT, hepatitis C virus antibodies. And in the specific examinations, I will do the abdominopelvic, I will ask for the abdominopelvic ultrasound to confirm the diagnosis and to look for any thecal lutein cysts and the renal status and the liver mets and serum beta HCG. And then further specific tests, I will request for her chest X-ray, liver function test, renal function test, serum electrolytes, thyroid function test. That's all. These will be the tests that I will have. ओके और आपने इसका एक्सरे टेस्ट भी करवाया है, यस मैडम. व्हाट एल्स? सीरम बीटा एचसीजी मैडम, जी अच्छा, सी एचसीजी, बीटा ठीक है एचसीजी. ठीक है। इसमें आपकी रेलिवेंट इंफॉर्मेशन खत्म हो गई। जी मैडम, खत्म हो गई. अच्छा, शुड आई गिव यू द फाइंडिंग्स? यस मैडम, दे दे मैडम. ताकि आप उसको कैरी ऑन कर सको, ठीक है? तो जी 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 जो डिफरेंट चीजें जो आपने पूछी उसके हिसाब से मैं आपको बता देती हूँ। 22 ईयर्स तो आपने मुझे बता दिया था। शी वॉज मैरिड फॉर 3 ईयर्स एंड शी इज ग्रेवडा टू पैरा वन। प्रीवियस ओके इसकी मैडम, एसवीडी है, फुल टर्म प्रेगनेंसी, ठीक है? एंड ओके बेबी इज 1.5 ईयर्स बैक, ठीक है? और ओके नाउ एज यू हैव मेंशन 12 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी तो उसकी है, और वजाइनल ब्लीडिंग के साथ उसने प्रेजेंट किया है, एंड अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट यू ऑलरेडी नो। शी इज ब्लीडिंग फॉर लास्ट 1 वीक एंड एज यू ओके सेज दैट शी गिव्स शी ऑलमोस्ट सोक्स 2-3 पैड्स अ डे एंड विद पैसेज ऑफ क्लॉट्स समटाइम्स ऑफ एंड ऑन। नो हिस्ट्री ऑफ ट्रॉमा, कोई हिस्ट्री ऑफ हिट्स नहीं है, नो हिस्ट्री ऑफ हिमेटूरिया, नो हिस्ट्री ऑफ एनी अदर सिम्टम एक्सेप्ट फॉर माइल्ड ओकेजनल पेन इन द लोअर एब्डोमेन ओके एंड शी गिव्स हिस्ट्री ऑफ फॉलिक एसिड इनटेक एंड शी ऑफ एंड ऑन कंप्लेन्स ऑफ हाइपर एमेसिस, दो शी डिनाइज एनी हिस्ट्री ऑफ फीवर एंड फ्लू एंड एनी डिस्चार्ज, नो हिस्ट्री ऑफ एड्स एंड दिस इज हर फर्स्ट विजिट। बट एज शी वॉज हैविंग वजाइनल ब्लीडिंग सो ऑन हर ओन शी हैड एन अल्ट्रासाउंड जस्ट टू नो द प्रेगनेंसी स्टेटस एंड शी हैज कम फ्रॉम फार अवे डिस्टेंस सो फार शी हैज नॉट कंसल्टेड एनी डॉक्टर एंड ओके मोर ओवर देर इज नो स्पेसिफिक हिस्ट्री नो स्पेसिफिक फैमिली हिस्ट्री अबाउट एनी मेडिकल और सर्जिकल डिसऑर्डर्स एंड ओके हर हस्बैंड इज क्लर्क, ऑफिस क्लर्क। ओके इसका ना कि चार्जर लगाते हैं। और देन ऑन शी एक्सेप्ट फॉर फॉलिक एसिड इन टेक शी डजंट टेक एनी अदर मेडिसिन ओके एंड मैम. नाउ कमिंग टू द जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन, क्लिनिकली शी लुक्स पेल दो हर अदर वाइटल्स आर नॉर्मल, शी इज एफेब्राइल, थायराइड इज नॉट पेल्पेबल, ब्रेस्ट एग्जामिनेशन डजंट रिवील एनी एबनॉर्मैलिटी एंड द अदर सिस्टमिक एग्जामिनेशन इज ऑल्सो अनरिमार्केबल, देर इज नो स्कार बिकॉज प्रीवियसली शी हैड नॉर्मल वजाइनल डिलीवरी। यू कैन नॉट फील फॉर द यूट्रस ऑन एब्डोमिनल एग्जामिनेशन एंड ओके ऑन स्पेकुलम एग्जामिनेशन देर इज माइल्ड ट्रिकल ऑफ ब्लड फ्रॉम द
यूट्रस, अदरवाइज देयर इज नो वल्वो वेजाइनल लिगेंस एंड द ओके सर्विक्स अपीयर्स टू बी नॉर्मल। ओके मैम, ऑन इन्वेस्टिगेशंस इन सीबीसी द हीमोग्लोबिन इज 9.8, ठीक है ये आप ओके नोट कर लीजिए, हीमोग्लोबिन जी इज 9.8, द डब्ल्यूबीसी काउंट इज 10,500 ओके एंड हर प्लेटलेट काउंट इज 175 ओके एंड बाकी ऑन द आरबीसीज इंडिसेस देयर दीज आर अनरिमार्केबल सो फार, पीटी जी एपीटीडी इज विद इन नॉर्मल लिमिट्स एंड वायरल मार्कर्स आर नेगेटिव, बोथ वायरल मार्कर्स आर नेगेटिव, ओके अल्ट्रासाउंड फाइंडिंग यू ऑलरेडी नो। डू यू स्टिल वॉन्ट टू हैव आरएफटीज एंड सीरम एलेक्ट्रोलाइट्स, व्हाई यू वॉन्ट टू हैव सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स, वो आपने क्यों पूछा था? मैडम, सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स इसलिए पूछा था कि अगर उसको इन केस कीमोथेरेपी की जरूरत पड़े, और मतलब अभी तो हम नहीं अगर डिसाइड कर रहे ना, क्योंकि आपने ये हमें फर्स्ट ऑप्शन के तौर पे जो बेस लाइन होती है उसमें आपने ये सारी चीजें मांगी हैं। मैडम स्पेसिफिक में ही आर एफ बोला था। टीज, यस आई एग्री विद आर एफ टीज, ठीक है वो दोनों नॉर्मल हैं, और ये वैसे ये बता देना चाहिए कि आर एफ टीज में आप चाहते क्या हो, क्योंकि आर एफ टीज में बहुत सारी चीजें होती हैं, तो उसको ओके मैडम, स्पेसिफाई कर देना चाहिए कि मुझे क्या क्या चीजें चाहिए, तो ओके वो मैडम ज्यादा बेहतर होता है। एनी वे ऑल टेस्ट आर नॉर्मल, थायराइड फंक्शन इफ शी इज नॉट गिविंग एनी सिम्टम्स एंड थायराइड इज नॉट विजिबली एनलार्ज्ड, स्टिल यू विल गो फॉर थायराइड फंक्शन टेस्ट? क्योंकि जो मोलर प्रेगनेंसी होती है उसके साथ हाइपर थायराइडिज्म हो जाती है, इस वजह से। बट शी ओकेशनली गिव्स हिस्ट्री ऑफ वॉमिटिंग एंड अपेरेंटली देर आर नो साइन एंड सिम्टम्स ऑफ थायराइड, बट स्टिल यू कैन हैव इट, इसको आप यस जस्टिफाई मैडम, कर सकते हो। और ये बाकी एक्सरे टेस्ट जो है वो भी सो फार इट इज अनरिमार्केबल। सीरम बीटा एसीजी आर 37,000, ओके 37,000, ठीक है, मैडम, तो नाउ हाउ यू विल प्रोसीड ऑन? ओके मैडम, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल एक्सप्लेन द डायग्नोसिस टू माय पेशेंट, एंड आई विल एक्सप्लेन, आई विल काउंसल हर रिगार्डिंग दैट, एंड आई विल एक्सप्लेन हर द रिस्क एसोसिएटेड विद आपकी दिस बेटा इफ द आवाज से थोड़ी कम है, अगर ये ऊंची हो सकती हो तो। जी हेलो मैडम, अब आ रही है? जी हाँ जी ठीक है। मैडम, आई विल फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सप्लेन द डायग्नोसिस टू माई पेशेंट एंड काउंसल हर एंड एक्सप्लेन हर द रिस्क एसोसिएटेड विद दिस कंडीशन इफ इट इज लेफ्ट अनट्रीटेड, एंड आई विल टेल हर दैट दिस कंडीशन इफ लेफ्ट अनट्रीटेड कैन लीड टू ब्लीडिंग एंड लीडिंग टू अनीमिया, एंड शी विल रिक्वायर मल्टीपल ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स, एंड दिस कैन ऑल्सो लीड टू यूट्राइन परफोरेशन, एंड दिस ऑल्सो कन्वर्ट इन टू कैंसर इफ लेफ्ट अनट्रीटेड। और डिस्कस हर द मैनेजमेंट केस विद द पेशेंट, फर्स्ट ऑफ ऑल टेल हर दैट वी हैव टू ऑप्टिमाइज हर हीमोग्लोबिन बिफोर गोइंग फॉरवर्ड, बिकॉज हर हीमोग्लोबिन इज 9.8 एंड एटलीस्ट इट शुड बी एट लीस्ट 11, सो आई विल 11, इट शुड बी एट लीस्ट 11, सो एट ओके 9.8, 9.8 मैडम, आई विल एडवाइज हर, आई विल एडवाइज टू ट्रांसफ्यूज 1 यूनिट ऑफ ब्लड टू द पेशेंट, बिकॉज इफ वी गो फॉर आईवी आयरन इट विल टेक एट लीस्ट 2 वीक्स टू बिल्ड अप द एचपी, एंड वी हैव टू सक्शन इवैक्यूएशन, एज इट इज मोलर प्रेगनेंसी वी कांट डिले फॉर 2 वीक्स। ओके एंड हाउ ये बेसिकली यू हैव काउंसल्ड द पेशेंट सो फार के आपने उसका आपका जो है वो उसमें क्या डायग्नोसिस क्या बन रहा है और उसमें ऑनवर्ड मैनेजमेंट क्या है, हैव यू कवर्ड द कॉम्प्लिकेशंस एसोसिएटेड विद द मैनेजमेंट, एंड नहीं, बेसिकली तो आपने उसको रिस्क तो बता दिए कि ये रिस्क हो सकते हैं इफ लेफ्ट जी अनट्रीटेड, बट व्हाट अबाउट द ट्रीटमेंट रिस्क? मैडम, Whatever you are planning for her as a treatment, then what are the risk and complication associated with that treatment plan? यस मैडम, ये भी तो बट आपने उसको करना है, बताना जी मैडम, आई है। हाँ विल जी काउंसल
हर दैट वी विल प्लान आफ्टर ऑप्टिमाइजेशन ऑफ हर हीमोग्लोबिन वी विल प्लान हर सक्शन एंड इवैक्यूएशन. आई विल एक्सप्लेन फुल प्रोसीजर टू हर एंड द रिस्क्स एसोसिएटेड विद इट. आई विल एक्सप्लेन हर दैट शी विल बी प्रिपेयर्ड प्री ऑपरेटिवली एंड शी विल बी गिवन अ शॉर्ट एनेस्थीसिया. And during the procedure, there is the risk of we will introduce we will evacuate her, the contents of her uterus with a suction pump attached to an instrument and attached to a machine. And there is the risk of uterine perforation in this, and she can have a massive hemorrhage requiring blood transfusion. And there is also a chance of that she may require hysterectomy if there is uncontrollable hemorrhage. So we will explain that to her and get her consent for that. Will you And involve any other specialist in the management, or you will do it all? You will all do it on your own. मैडम, वी विल इन्वॉल्व द मल्टीडिसिप्लिनरी टीम. वी विल इन्वॉल्व द सीनियर स्कूल एंड नर्स बोल एक्सपर्ट. दिया करें, हर एक में बोल दिया करें, ओके मैडम. क्योंकि इसमें सेफ्टी ज्यादा है। ठीक है, यस मैडम. चाहे आपने सारा कुछ खुद ही करना हो, लेकिन जी एमडीटी मैडम. वाला लफ्ज एक बस बोल दिया करें, क्योंकि उसमें सेफ्टी ज्यादा होती है। बिकॉज व्हाट यू हैव टू टॉक अबाउट शुड बी द बेस्ट पॉसिबल मैनेजमेंट। यस देन व्हाट आर द मैडम. ग्राउंड रियलिटीज, दैट इज अ डिफरेंट इश्यू, कि उसमें यस हम मैडम. उसके मुताबिक चीजों को कैसे जस्टिफाई या कैसे उसको एडजस्ट करते हैं। अब यस नाउ मैडम. बिफोर नाउ एज यू हैव डिसाइडेड सो फार दैट व्हाट यू आर गोइंग टू प्लान फॉर हर एंड व्हाट यू हैव बेसिकली प्लान फॉर हर एंड यस हाउ यू मैडम. विल डू ऑल ऑफ दिस, हाउ यू विल प्रिपेयर द यस पेशेंट मैडम. यस मैडम. कंसिडरिंग ऑल द कॉम्प्लिकेशंस विच यस आर बेसिकली एसोसिएटेड विद द मैनेजमेंट इटसेल्फ। यस मैडम. तो उसमें आपकी जो प्रेपरेशन ऑफ द पेशेंट है, दैट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट। यस मैडम. उसमें उसकी प्रेपरेशन आप कैसे करोगे, हाउ मैडम, आई टू विल. मिनिमाइज द रिस्क ऑफ कॉम्प्लिकेशंस। यस मैडम. मैडम, टू मिनिमाइज रिस्क ऑफ कॉम्प्लिकेशन, आई विल इन्वॉल्व द मल्टी डिसिप्लिनरी टीम. आई विल इन्वॉल्व द सीनियर एनेस्थेटिस्ट एंड द इंटेंसिव केयर यूनिट टीम. आई विल बुक अ बेड इन द आईसीयू फॉर द पेशेंट. एंड देन आई विल अरेंज 2 to 4 units ऑफ ब्लड फॉर द प्रोसीजर. एंड आई विल ऑल्सो कीप द डोनर्स एट हैंड. एंड आई विल इन्फॉर्म द ब्लड बैंक एंड द हिमाटोलॉजी डिपार्टमेंट इन केस वी नीड मोर ब्लड. एंड देन वेल इन्फॉर्म्ड कंसेंट फॉर सर्जरी एंड एनेस्थीसिया विल बी टेकन फ्रॉम द पेशेंट. हाई रिस्क कंसेंट विल बी टेकन फ्रॉम द पेशेंट ऑल्सो फॉर हिस्टरेक्टमी एंड फॉर ऑन टेबल डेथ. दीज कंसेंट्स विल बी टेकन फ्रॉम द पेशेंट. एंड Then I will give anesthesia fitment, and senior anesthetist will give her anesthesia, and senior gynecologist will perform the suction and evacuation. अच्छा चलो, अब इसमें अब बेसिकली ये तो आपने बता दिया। अब इसमें ये मुझे बताएं कि हाउ यू विल कैटेगराइज दिस पेशेंट एज पर इट्स रिस्क स्कोरिंग। जो चीजों की रिस्क स्कोरिंग है वो बताना है यहाँ पे. मैडम, इसमें हर लास्ट बॉर्न 1.5 years बैक, तो इसका स्कोर आ जाएगा. मतलब इट इज मोर 4 to 12 months, ये उससे हर ज्यादा हो गया. लास्ट बॉर्न चाइल्ड इज 1.5 years बैक। यस मैडम, 1.5 years बैक है, तो इसकी ठीक स्कोर मेरे ख्याल से मैडम 2 बनेगी. ठीक से याद नहीं आ रहा. 2 इसका स्कोर बनेगा. और एंटीसिडेंट जो प्रेगनेंसी थी इसकी, वो टर्म नॉर्मल प्रेगनेंसी थी, उसका भी 2 नंबर बन जाएंगे. और 4 ये हो जाएंगे. और जो बीटा एचसीजी है उसका, वो 37,000 है, सो दैट इज मोर देन 10,000. और ये इसके भी 2 नंबर बन जाएंगे. तो ये मैडम 6 इसका स्कोर बनेगा. और इसमें कोई चीज नहीं थी, मतलब मैथ्स वगैरह और कुछ नहीं था. ठीक है, एक आपने बीटा ईसीजी को रखा, एक आपने इसकी जो पिछली प्रेगनेंसी है उसके स्टेटस के हिसाब से रखा, और यस आपने मैडम. तीसरी चीज का इसमें डाली थी। मैडम, ड्यूरेशन जो पिछली प्रेगनेंसी से अब तक था वो डाला. ठीक है, वो ठीक है। अच्छा, तो ये जी इसका बन गया 6। तो ये लो रिस्क है, हाई रिस्क है, मीडियम रिस्क है, क्या चीज है? मैडम, ये लो रिस्क है. ओके, अब सपोज नाउ यू द पेशेंट, ये मैंने आपको बताया था, हैज कम फ्रॉम फार अवे, हर हस्बैंड इज अ क्लर्क। ये आपने यस ये सारी चीजें अपने जहन में रखनी है व्हेन यू आर फाइनली
मैनेजिंग द पेशेंट, ठीक यस है, मैडम, क्योंकि ठीक है, उसमें ये बहुत सारी चीजें होती हैं जो इसका एक बन जाती हैं क्राइटेरिया मैनेजमेंट में, डिफरेंट जो उसमें मोडालिटीज होती हैं उसका, उसकी एक यस, पैरामीटर बन जाती हैं। अब हर हस्बैंड इज अ क्लर्क एंड सो फार शी हैज नेवर विजिटेड अ डॉक्टर एक्सेप्ट फॉर हैविंग एन अल्ट्रासाउंड बिकॉज शी वॉज मच वरीड अबाउट द वेजाइनल ब्लीडिंग। And there she यस, came to know that this pregnancy is not normal and she came to a doctor. And her previous birth was a low risk birth, normal vaginal delivery without any complication, intrapartum या antenatal में या postpartum भी even. तो उसमें अब आपने इसकी सक्शन इवैक्यूएशन की, व्हाट आर द प्रिकॉशंस टू बी टेकन एट द टाइम ऑफ सक्शन इवैक्यूएशन? मैडम, एक तो उसमें सिंटोसिनोन बिफोर इवैक्यूएशन हमने नहीं देनी, और और उसके अलावा सीनियर जो होगा, सीनियर गायनेकोलॉजिस्ट, वो प्रोसीजर करेंगी, जूनियर नहीं करेगा। और कंट्रोल्ड मैडम सक्शन करेंगे, क्या करेंगे मतलब कंट्रोल्ड वे में प्रोसीजर करेंगे, वो तो वैसे और सारा उसका ही क्या मतलब करते होता हैं। है कंट्रोल वे में करने का? अनकंट्रोल तरीके से तो कभी भी कोई कुछ भी नहीं यस करता, मैडम, हाँ जी, तो फिर कंट्रोल तरीका क्या होता है? मैडम और कोई पॉइंट ध्यान में नहीं आ रहा। मैडम ब्लड अरेंजमेंट रखेंगे साथ। हाँ वो तो ठीक है, वो आपने बता दिया, जी, ठीक है। और हाँ जी, बाकी ये है कि इसमें बेसिकली जो चीज होती है वो ये कि इसमें आपने जाहिर है नॉर्मली यू डोंट स्टार्ट द सिंटोसिनॉन प्रायर टू द स्टार्टिंग प्रोसीजर, हाउ एवर इफ इंडिकेटेड, अगर इसका इसके बिशप स्कोर बहुत पुअर है एंड यू माइट फील दैट मे बी सर्वाइकल ट्रॉमा वाइल डायलेटिंग द यूट्रस, बिकॉज जो आप कैनुला डालते हो वो थोड़ा सा बड़ा डालते हैं, अदरवाइज टिश्यू कैन स्टक इनसाइड, तो इसलिए जो है वो उसमें उस साइज के कैनुला के लिए आपको डायलेट करना पड़ता है एंड मिनिमम इट शुड बी 10 मिलीमीटर तक का कैनुला आपने डालना होता है, अगर ये बार मैडम, दफा बल्कि 10 से 12 तक भी चला जाता है। सो फॉर दैट यू नीड टू डायलेट द सर्विक्स इफ नॉट डायलेटेड ऑलरेडी, तो उसमें जो सर्वाइकल राइपनिंग है वो आप एक कर सकते हो, तो जी मैडम, सर्वाइकल राइपनिंग जो है वो इमिडिएटली प्रायर टू द प्रोसीजर, आप यूं कर सकते हैं कि 15-20 मिनट पहले उसको साइटोटेक ओके। के साथ राइपन कर दे। मे ये बी आप मैडम, ये वाला पॉइंट समझ नहीं आ रहा था कि बोलना कब है, यही समझ नहीं, नहीं आ रहा था इसमें कि कब इसमें बताना है। ये होता है कि आपने आवर्स पहले नहीं देना होता, क्योंकि उसमें एकदम ओके से जो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्टिलिटी भर जाती है, एक तो उससे डेफिनेटली हैमरेज का चांस बहुत बढ़ जाता है और उसमें फिर इंट्रावेस्कुलर डिसेमिनेशन, डिसेमिनेशन का भी जो है वो बढ़ जाता है। अब यस इसमें यस आपने जो है वो अ शॉर्ट वाइल बिफोर स्टार्टिंग द प्रोसीजर यू कैन डू सर्वाइकल राइटिंग, और उसके बाद यस फिर आप ड्यूरिंग द प्रोसीजर यू कैन कंटिन्यू द सिंटोसिनॉन एट दैट टाइम वाइल यू आर अवेक्युएटिंग द यूट्रस इफ नीडेड, मैंडेटरी ओके, नहीं है बट इफ यस, नीडेड, अगर आपको लगे कि ओके हैमरेज ज्यादा हो रहा है ड्यूरिंग द प्रोसीजर तो फिर दूसरी ओके चीज ये कि आप उसका जो सक्शन कैनुला होता है यू कीप लो इन द यूट्राइन कैविटी, आई मीन जस्ट एट द लोअर पार्ट ऑफ द इंट्रा यूट्राइन कैविटी, वो खुद ओके ये सारा सक कर लेता है मटेरियल, यू नीड नॉट टू गो टिल फंडस, उसमें ओके परफोरेशन मैडम, के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं और वो ग्रेजुअली उसको सक आउट कर रहा होता है मोलर टिश्यू को। अगर आपको ओके, अल्ट्रासाउंड गाइडेड हो जाए तो फिर अच्छी बात है, क्योंकि उसमें एक तो आप उसमें परफोरेशन को अवॉइड कर, वो आपको पता चल जाएगा टाइम पे, और कंप्लीट इवैक्यूएशन का भी आपको अंदाजा हो जाएगा। जी सो मैडम, दीज आर द थिंग्स टू बी टेकन केयर ऑफ ड्यूरिंग द प्रोसीजर। फिर आपने उसके बाद और उसको मेंशन सिंट्रोसिनोन दिए कर रखनी दें। है, यानी यूट्रोटॉनिक आपने पोस्ट प्रोसीजर आपने दिए रखनी है, इफ नॉट स्टार्टेड अर्लियर। हाँ जी, आप क्या पूछ रहे थे? ओके मैडम, मिथर्जिन का मेंशन, इट इज नॉर्मल मिथार्जिन, नहीं मिथर्जिन, मिथार्जिन को ना दो, मिथार्जिन अवॉइड मिथार्जिन, मिथार्जिन जो है वो एकदम से बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रेक्शन और रिट्रैक्शन करती है, तो ओके उसमें डेफिनेटली आप उसमें अब चाहे हमने वैक्यूएट भी कर दिया हो बट सम सेल्स मे बी डिसेमिनेटेड हेयर एंड देयर, ठीक है, तो ओके मैडम, इसलिए मिथार्जिन को हमेशा अवॉइड करें, लेकिन साइटोटेक का इस्तेमाल जो है वो माइसोप्रोस्टॉल का इस्तेमाल आप करते हैं फॉर सर्वाइकल रैपनिंग, अदरवाइज नॉट इंडिकेटेड। सिंटोसिनोन का इस्तेमाल इंट्रा जो है वो ऑपरेटिव अगर ब्लीडिंग ज्यादा हो, लेकिन पोस्ट ऑपरेटिवली आपने देना ही देना है।
टू रिड्यूस टू फेवर द यूट्राइन कॉन्ट्रैक्टिलिटी एंड टू रिड्यूस द अमाउंट ऑफ ब्लीडिंग, तो ये आपने देना है. अब सपोज यू हैव ओके इवैक्यूएटेड द यूट्रस कंप्लीटली एंड द ब्लीडिंग हैज सेटल्ड नाउ एंड यू आर आउट ऑफ प्रोसीजर नाउ, हाउ टू प्रोसीड फर्दर? क्योंकि बाकी बाकी जो मैडम हमने द प्रोसीजर सिंडोसिनोन का देना है, बाकी एंटीबायोटिक्स जो देनी है उनसे हटके, वो तो एक नॉर्मल रूटीन की चीजें है ना. आई एम स्पेसिफिकली यस आस्किंग मैडम अबाउट द फॉलो यस अप, मैडम केस में इसका फॉलो अप आप कैसे ओके करेंगे? मैडम मैडम वी विल सेंड द प्रोडक्ट्स ऑफ कंसेप्शन इन अ लेबल जार फॉर हिस्टोपैथोलॉजी देन पेशेंट विल बी शिफ्टेड टू रिकवरी एंड आफ्टर दैट वी विल काउंसिल द पेशेंट रिगार्डिंग द फॉलो अप बिकॉज फॉलो अप इन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इफ शी डाइवर्ट्स फ्रॉम द फॉलो अप देन देर इज द चांस ऑफ इट्स कन्वर्जन इन टू द मेटास्टेटिक डिजीज There are chances of. देर Yes, आर चांसेस ऑफ. अब ये तो है एक yes. आइडियल देखो, इसमें ये कहना कि देर इज चांस ऑफ, मतलब चांस की, चांस का लफ्ज जब आप बोलते हैं तो वो 100% नहीं होता. ओके मैम इसलिए इसमें जो फ्रेजिंग होती है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कि देर आर चांसेस. अब चांसेस कितने को हैं? अब ये अपेरेंटली लुक्स टू बी अ केस ऑफ कंप्लीट मोल, क्योंकि यस इसमें कोई हमें फीटल टिश्यू नजर नहीं आया, ना अल्ट्रासाउंड भी, और ना ही आपने इवैक्यूएशन पे नोट किया. सो अपेरेंटली इट्स अ केस ऑफ कंप्लीट मोल. तो कंप्लीट मोल में जो चांसेस ऑफ कन्वर्जन टू मेलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन इज अप टू व्हाट? अप टू व्हाट? मैडम कंप्लीट मोल के अंदर जो है ना वो है 16 to 20% चांस है तो आप इतने चांसेस को डिटेक्ट करने के लिए हम किस तरह से डिटेक्ट करते हैं? हाउ यू डायग्नोज दैट दिस इज नो मोर अ केस ऑफ मोलर, रादर इट हैज बीन अ केस ऑफ कोरियोकार्सिनोमा नाउ और एनी अदर वेरिएंट ऑफ मेलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन? मैडम हमें कैसे मुझे पता चलता है? मैडम इट्स बेसिकली अ डायग्नोसिस ऑफ सीरम मार्कर्स, यस मैडम नॉट अ डायग्नोसिस ऑफ हिस्टोपैथोलॉजी. हिस्टोलॉजिकल डायग्नोसिस तो अब कम ही किया जाता है. इट्स अ यस डायग्नोसिस ऑफ सीरम मार्कर्स. तो सीरम मार्कर्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट आता है, आई मीन बीटा ईसीजी. तो यस उसका मैडम रोल फिर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है फॉर सीरियल मॉनिटरिंग. अब यस ये जो सीरियल, बहुत ट्रिकी सिचुएशन उस वक्त आती है जब मैं ये कहूँ कि पेशेंट बहुत दूर से आई है, इसका हस्बैंड एक क्लर्क है, ये अब हमारे पास कितना अरसा रह सकती है? ज्यादा से ज्यादा 2 या 3 हफ्ते. फॉर हाउ लॉन्ग यस शी कैन मैडम स्टे विद अस? शी हैज 1.5 years ओल्ड बेबी एट होम एंड हस्बैंड इज अ क्लर्क. फॉर हाउ मच टाइम ही कैन बी आउट ऑफ हिज जॉब? तो ये तो एक एंड ऑफ केस है. दूसरे एंड पे हम, वी आर टॉकिंग अबाउट द स्टैंडर्ड सिचुएशन जिसमें हम उसकी सीरियल मॉनिटरिंग करते हैं. तो हम इन दोनों सिचुएशंस को डिस्कस कर लेते हैं. ठीक है, यस मैडम इन एन ठीक है आइडियल सर्कमस्टेंसेस फॉर हाउ लॉन्ग यू विल मॉनिटर? मैडम आफ्टर द सक्शन इवैक्यूएशन ऑफ कंप्लीट मोल वी विल मॉनिटर वीकली सीरम बीटा एचसीजी एंड इफ इट नॉर्मलाइजेज विद इन 8 weeks इफ इट नॉर्मलाइजेज विद इन 8 weeks ऑफ सक्शन इवैक्यूएशन देन वी विल कंटिन्यू द फॉलो अप ऑन मंथली बेसिस टिल 6 months फ्रॉम द डेट ऑफ सक्शन इवैक्यूएशन बट ठीक इफ है, द ये तो है एक जनरल रूल. यस और मैडम व्हाट इज द अदर साइड ऑफ इट? मैडम अगर तो विद इन 8 weeks जो है वो नॉर्मलाइज नहीं होता तो फिर जिस दिन वो नॉर्मलाइज होगा वहां से ऑनवर्ड 6 months जो है हम उसका मंथली फॉलोअप लेंगे सो एट व्हाट इंटरवल यू विल डू द फॉलो अप? यानी आज आपने इवैक्यूएशन उसकी कर दी पेशेंट की, पहला यस सैंपल कब मैडम भेजोगे? मैडम पहला सैंपल 48 आवर्स के बाद भेजेंगे इसके बाद फिर? उसके बाद फिर वन वीक के बाद भेजेंगे ठीक है, और वीकली वो टिल वीक थ्री लेवल्स आर नॉर्मल. ठीक यस है, मैडम वीकली और टिल द वो जो लेवल्स आर नॉर्मल तीसरा लेवल नॉर्मल आएगा उस पे आप डिसाइड करोगे कि मैंने इसका फॉलो अप अब 6 महीने तक टोटल करना है या उससे ज्यादा करना है. यस मैडम ठीक है, ये यस नॉर्मलाइजेशन पे डिपेंड करता है कि वो विद इन 8 वीक्स नॉर्मलाइज हो गए या नहीं हो गए. यस तो मैडम वो आपका टाइम पीरियड ऐसा होगा जिसपे आपका फिर अगला डिसीजन फॉलो आपका होगा. यस मैडम नाउ यू हैव टू फॉलो हर सीरियली ताकि यस हम मैडम उसका वो देखें. यस मैडम हमें सपोज एट 6 वीक्स ऑफ पोस्ट वैक्यूएशन,
ठीक है, उसमें आप ये देखते हैं कि बीटा ईसीजी लेवल्स विच वर डिक्लाइनिंग रेगुलरली, यानी यस फाइनली मैम, इट टच द लेवल ऑफ ऑलमोस्ट 800, ठीक है, बाय ओके 6 वीक्स, ओके 800 दैट हैज स्टार्टेड टू राइज अगेन, 800 से ये दोबारा से 900 हो गए जब आपने एक हफ्ते के बाद उसको दोबारा करवाया था. यस मैडम, मैडम अब क्या करेंगे आप? चेयरिंग क्राइटेरिया अप्लाई करेंगे, अगर वो राइजिंग लेवल्स जो है वो टू कंसेक्यूटिव ओकेजंस पे, अगर उसके दो राइजिंग लेवल्स आ जाएंगे या फिर थ्री कंसेक्यूटिव उसके प्लेटीट्यूड लेवल्स आ जाएंगे सेम वैल्यू राइजिंग वाली, तो ये फिर उसको तो अभी तो जाहिर है लेवल राइज कर रहे हैं ना, और यस एक मैडम, हफ्ते के बाद जब आपने करवाया तो वो थे 950, यस मैडम यानी ये 2 हफ्ते के अंदर ये लेवल ये हो गए, पहले 800 से 900 हुए, फिर जी 950 हो गए. जी मैडम, हाँ, तो अब क्या करेंगे आप? मैडम फिर उसको राइजिंग लेवल्स पे तो ये लिखा हुआ था कि उसको हम कीमोथेरेपी की तरफ लेके जाएंगे, तो फिर आप क्या करेंगे इसमें? मैडम देन वी विल इन्वॉल्व द ऑन्कोलॉजिस्ट एंड आपकी साइड से शोर बहुत है डॉक्टर आयशा, मैडम ये मैडम माइक म्यूट कर दें या कुछ, मेरा ख्याल है बच्चों का शोर है. मेरी साइड से नहीं आ रहा, मेरे पास अच्छा, नहीं है इस और किसी का है शायद, तो जिसकी तरफ से भी शोर है प्लीज माइक को म्यूट कर दें क्योंकि सारे डिस्टर्ब हो रहे हैं. अच्छा चलें, ठीक है, अब हम क्या करेंगे? ठीक मैडम, ऑन्कोलॉजिस्ट को इन्वॉल्व करेंगे है, और हीमाटोलॉजिस्ट को भी फिर इन्वॉल्व करेंगे, मल्टीडिसिप्लिनरी टीम होगी। ठीक है, वो तो हो गया, आप क्या करेंगे? बेटा, मैडम मतलब किस सेंस में, आप इसको ट्रीटमेंट कैसे करेंगी? यू आर द अच्छा ऑब्स्टेट्रिशियन ओके एंड नाउ ओके यू हैव टू मैनेज हर. ठीक है, आपने यस मैडम एमपीडी का लफ्ज बोल दिया, इट्स ओके, लेकिन यस अब मैडम आपने इसको, अब ये केस वो है जिसमें वो ठीक होते होते फिर रुक गया और दोबारा यस से लेवल मैडम राइज होने शुरू हो गए. व्हाट इट मींस, इसका मतलब ये है कि ट्रोफोब्लास्टिक टिश्यू इज रीग्रोइंग अगेन, यानी यस वो मैडम दोबारा से वो उसने ग्रो करना शुरू कर दिया. एंड दिस यस कैन मैडम हैपन इन एनी एनी वेरिएंट ऑफ मेलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन. उसके यस मैडम बाद जब आपने ये आइडेंटिफाई कर लिया तो आपने इसकी रिस्क स्कोरिंग करनी है दोबारा, बल्कि अब यहाँ पे ज्यादा एप्लीकेबल है, ओके मैडम, अब आई ये विल डू द जीटीएन में रिस्क एंटर स्कोरिंग हो अगेन, जाएगा, जीटीएन यस में मैम एंटर हो जाएगा, चाहे उसके लेवल कम हो. कम लेवल वाला जो जीटीएन है वो उसके एक सब टाइप्स होती हैं, और जो ज्यादा बीटा ईसीजी लेवल वाला जीटीएन होता है उसकी वो ज्यादातर कोरियोकार्सिनोमा वाली कैटेगरी में फॉल करता है. बट यू हैव टू कैटेगराइज अकॉर्डिंग टू द रिस्क स्कोरिंग वॉट एवर द लेवल्स आर, क्योंकि ओके अब ये उसमें जाहिर है एक लेवल कम हो गई, इसका मतलब है कि वो उस वक्त सारी कंप्लीट जो है वो हो गई. अब 48 आवर्स बाद जो हमने करवाया था उसमें कोई रेजिडेंट टिश्यू को भी आइडेंटिफाई आप करते हैं और बेस लाइन के तौर पे वो काम करता है, एंड यस देन मैडम यू हैव टू फॉलो अकॉर्डिंगली, क्योंकि जो आपने प्री ऑपरेटिवली करवाया था वो तो सारे टिश्यू की वजह से था. जब आपने जी टिश्यू खाली कर लिया, यूट्रस एम्प्टी कर ली, तो फिर उस वक्त आपका बेस लाइन वो होगा जो 48 आवर्स के बाद वाला है, यस मैडम ठीक है उसके उससे आपने कंपेयर करते हुए चलना है. और ये लेवल्स राइज करना शुरू हो गए, ये 37,000 से 800 हो गया था इन 6 वीक्स, यस और उसके मैडम बाद ये माइल्डली राइज होना शुरू हो गए. तो आप इसमें रिस्क स्कोरिंग जो है वो अभी करेंगे, ठीक है? यस मैडम, आई विल कैटेगराइज हर अगेन अकॉर्डिंग टू द रिस्क स्कोरिंग, नाउ हर स्कोर विल बी मैडम 4 निकलेगा उसका स्कोर, और निकलेगा दोबारा से जरा गौर करो. मैडम क्योंकि जो बीटा एचसीजी अब उसका वो 1000 से कम है ना इस वजह से, ठीक है, और तो वहां जो बाकी भी दो नंबर चीजों को हमने पहले देखो, बाकी भी चीजों बाकी को देखो. बाकी तो मैडम फैक्टर्स उसके वो पिछले बेबी वाले और वो तो वही फैक्टर्स हैं, वो तो चेंज नहीं हुए। हाँ हाँ वही ना, वो तो वही फैक्टर्स हैं. और जी, और बाकी मेड्स भी आपने अब कहा था देखो, वो नहीं है। एक चीज होती है जो कि अब एक है जो पिछली प्रेगनेंसी, यानी उसकी फर्स्ट प्रेगनेंसी का था इंटरवल था, एक वो चीज है.
अब मैडम, पोस्ट वैक्यूएशन इसमें एक और फैक्टर ऐड हो जाएगा कि अब इस करंट प्रेगनेंसी के कितने अरसे के बाद ये राइज होना शुरू हो गया, हाँ दैट जी इज अनदर बिल्कुल, मार्कर। ठीक वो है, 8 वीक्स के बाद आपने बताया, लेकिन उसका भी स्कोर जीरो हाँ बनता है। ठीक है, मेरा मतलब है कि वो फैक्टर एक ऐड हो जाएगा इसमें, यस मैडम, क्योंकि बाकी हाँ जी मेटास्टेसिस वगैरह वो तो कुछ भी नहीं है। सो जी इट्स अ कुछ लो रिस्क नहीं केस अगेन। है, इट्स अ लो तो रिस्क लो केस, रिस्क यस में मैडम। अब इसको आप क्या करोगे? अब ये मैडम लो लो, रिस्क जीटीएन डायग्नोज हो यस गया, यस मैडम, लो आप रिस्क क्या में हम करेंगे? मैडम उसको सिंगल एजेंट कीमोथेरेपी देंगे, कौन सी? मेथोट्रेक्सेट विद फॉलिनिक अल्टरनेटिंग विद फॉर सॉरी फॉलिनिक एसिड। ठीक है, तो मेथोट्रेक्सेट आप किस तरह से देंगी? मैडम मेथोट्रेक्सेट उसको हम देंगे 50 मिलीग्राम पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से, ठीक है, और IM इंट्रामस्कुलर देंगे, और हाँ ये हम उसको देंगे मतलब 4 उसको डोजेस देंगे अल्टरनेट डेज पे, ये 8 डेज में इसका एक साइकिल कंप्लीट होगा, हाँ और हर मेथोट्रेक्सेट की डोज के 30 आवर्स के बाद हम उसको फलिनिक एसिड 15 मिलीग्राम्स देंगे, वो भी फोर ठीक है इंजेक्शन 4 की टेबलेट्स बनेंगी। ठीक है। तो इसमें कंसीडरिंग द लो लेवल्स ऑफ बीटा ईसीजी, प्रोबेबली इट शुड बी रिजॉल्व बाय वन कंप्लीट साइकिल ऑफ मेथोट्रेक्सेट थेरेपी, यस ठीक है ना, जो लो रिस्क की हम अमूमन देते हैं। अब ये सपोज, ये बल्कि एक दफा, ये पिछले दिनों ही मैंने एक केस देखा जिसमें एक पेशेंट हु वाज प्राइमी, और उसकी जो थी वो मोलर प्रेगनेंसी हुई, फिर उसकी इवैक्यूएशन हुई, बल्कि इसको हमारे पास आने से पहले उसने कोई 2 दफा अपनी इवैक्यूएशन करवाई। बीटा ईसीजी डिक्लाइन होता था 100 से नीचे, फिर दोबारा 100 150 तक चला जाता था, और उसने शी ऑलमोस्ट रिसीव्ड तकरीबन 8 मेथोट्रेक्सेट इंजेक्शंस, यानी कंप्लीट टू ओके साइकिल्स, बट ओके स्टिल नॉट इफेक्टिव। व्हाट इट कुड बी, व्हाट इट कुड मैडम, बी? देन इट कुड बी एन आर्टेरियो वीनस मैलफॉर्मेशन। नहीं, बीटा बीटा ईसीजी की मैं बात कर रही हूँ कि बीटा ईसीजी राइज होना शुरू हो जाता था, अच्छा विच जनरल यस, वो ब्लीडिंग तो तो एक राइज हो चीज है रहा ना, था। हाँ जी हाँ जी उसमें मैडम, देन क्या पॉसिबिलिटी हो सकती? इट कुड बी अ न्यू प्रेगनेंसी, नहीं, वो भी नहीं। और न्यू प्रेगनेंसी कितनी दफा हो सकती है भाई? वो तो 2 दफा हाँ जी इवैक्यूएशन, बल्कि मेरा ख्याल है 3 दफा उसकी हुई, और उसके बाद बीटा ईसीजी फिर दोबारा रेज हो जाते थे। अब भी 10 15 दिन में कोई 2 3 दफा तो प्रेगनेंसी नहीं हो सकती ना, हाँ जी, तो फिर और इट कुड इधर बी अ केस ऑफ कीमो रेजिस्टेंट इनवेजिव वॉल, जिसमें बाद दफा बहुत ओके लो बीटा ईसीजी लेवल्स होते हैं, और इट कैन ओके बी रेजिस्टेंट टू द मेथोट्रेक्सेट, ओके एंड मैडम, इफ इट्स अ केस ऑफ मेथोट्रेक्सेट रेजिस्टेंस, तो फिर उस सूरत में हम उसको एक्टिनोमाइसिन डी देंगे, विच हैज अ यस मैम, बेटर इफेक्टिव प्रोफाइल एज कंपेयर टू मेथोट्रेक्सेट। लेकिन ओके बाद दफा जो इस तरह के केसेस होते हैं, इनवेजिव मोल के होते हैं, या जो प्लेसेंटल ट्यूमर्स वाले होते हैं, ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर्स वाले केसेस, उनमें बाद दफा बहुत हाई डोज कीमोथेरेपी की देनी पड़ती है, और वो जो हाई डोज हम देते हैं उसके अपने फिर कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। तो चलें उसको तो हम बाद में कवर करते हैं कि उसको हमने फिर एक कैसे करना है। तो इसमें हमने मेथोट्रेक्सेट दे दिया और फुलिनिक एसिड दे दिया, एंड बीटा ईसीजी लेवल हमने फिर उसके बाद उसी तरह से वीकली करवाने शुरू किए, क्योंकि अभी तक नॉर्मल को टच नहीं किया, वी हैव टू गो फॉर वीकली सीरियल मॉनिटरिंग। और अब ये जीटीएन में हमने इसको लेवल कर दिया, ठीक है, यस और ये जो है ये लेवल नॉर्मलाइज हो गए आफ्टर एन अदर 8 वीक्स, यानी उसने नॉर्मल को टच कर लिया। यस अब मैडम, जब नॉर्मल को टच करने का मतलब ये है कि लेस देन 5 to 10, 10 तक अमूमन हम लेते हैं, लेस देन 10, तो एक यस उसकी रीडिंग नॉर्मल आ गई, तो यस अब हम क्या करेंगे? एक रीडिंग उसकी नॉर्मल आ गई, मैडम, उसकी कंसेक्यूटिव टू टू या थ्री थी, मुझे याद नहीं आ रहा, 2 या 3 कंसेक्यूटिव नॉर्मल हो तो फिर उससे लेंगे हम, तीन कम से कम 3 लेवल्स नॉर्मल हो तो फिर हम तीन उसको नॉर्मल, नॉर्मल यस कहेंगे, मैडम, फिर और कहेंगे। फिर उस नॉर्मल लेवल होने के बाद फिर हम क्या करेंगे, तब फॉलो अप कैसे चलेगा? मैडम चूंकि ये अगर तो ये सिर्फ मोल रहता तो फिर तो इसका फॉलोअप होना था फॉर 6 मंथ्स उस डेट से, लेकिन चूंकि ये जीटीएन में एंटर हो गया था हाँ इसलिए जी, जो न्यू गाइडलाइंस हैं उसमें जो है ना वो 10 इयर्स तक फॉलोअप लिखा हुआ है, पहले लाइफ लॉन्ग फॉलोअप था, हाँ, तो अब बिकॉज इसका एनी 10। टाइम एनी टाइम, अब इसमें मतलब एक दफा ये जीटीएन में चला गया,
और उसके बाद जो है ये एंटर हो गया, तो फिर हमें पूरा फुल प्रोटोकॉल उसका उसके ऊपर अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक यस है। और मैम, उसका प्रोटोकॉल जो है वो सारा हमने जाहिर है पहले मंथली फॉर 3 मंथ, फिर 3 मंथली फॉर 1 ईयर, और उसके बाद फिर हम 6 मंथली फॉर अनदर सेकेंड ईयर, फिर उसके बाद ईयरली बेसिस पे हम इसको करते जाते हैं। लेकिन अब पेशेंट है 22 ईयर्स की, शी इज पैरा 1+1 हो गई ना, एक इसकी अब वो थी मोलेट प्रेगनेंसी हो गई, तो आप यस उसको फर्दर क्या करेंगे? शी इज मच इंटरेस्टेड इन फर्दर रिप्रोडक्शन ऑल्सो। मैडम, आई विल काउंसल हर दैट दिस कीमोथेरेपी दैट विल नॉट अफेक्ट हर फ्यूचर फर्टिलिटी. देर इज वेरी लेस चांस ऑफ दैट. देर इज चांस ऑफ प्री मेच्योर मेनोपॉज फॉर अर्ली मेनोपॉज ऑल्सो विथ सिंगल एजेंट कीमोथेरेपी. इट इज यूजली 1 year बिफोर द नेचुरल एज, एंड इफ शी गोज फॉर मल्टी एजेंट देन इट इज 3 years बिफोर द नेचुरल एज ऑफ मेनोपॉज. हाँ, मतलब यंग एज पेशेंट्स में जरा थोड़ा सा उसका चांस कम ही होता है, जब पेशेंट जरा थोड़ा यस सा ज्यादा एज को क्रॉस करे तो उसमें मैडम, प्रीमेच्योर मेनोपॉज का सिर्फ चांसेस ज्यादा है। हाँ जी, 13% में चांस, 13% में चांस है कि 40 years तक मेनोपॉज लेकिन होगा उसे. पार्शियल, ये इसमें बेसिकली टेम्परेरी ओवेरियन सप्रेशन वाली चीजें इसमें हो सकती हैं, और इसको हमने मेथोट्रेक्सेट सिर्फ 1 साइकिल दिया, सो प्रोबेबली इट वॉन्ट बी हैविंग मच इम्पैक्ट ऑन द हर फ्यूचर फर्टिलिटी एज रिगार्ड यस ओवेरियन सफिशियंसी। तो इसको हम फॉर हाउ लॉन्ग एंड हाउ शी शुड प्रैक्टिस कॉन्ट्रासेप्शन एंड आफ्टर हाउ मच टाइम शी शुड बी अलाउड टू बिकम प्रेग्नेंट एंड वट विल बी द प्रिकॉशंस टू बी टेकन आफ्टर दैट नेक्स्ट प्रेग्नेंसी, ड्यूरिंग और आफ्टर मैडम, दैट प्रेग्नेंसी। शी शुड प्रैक्टिस कॉन्ट्रासेप्शन थ्रू आउट द पीरियड टिल वो कीमोथेरेपी ले रही है, और उसके बाद भी 1 year तक उसको कॉन्ट्रासेप्शन लेनी है. 1 ईयर तक, यानी बिकॉज आफ्टर ए नॉर्मलाइजेशन ऑफ द यस बीटा आफ्टर ईसीजी उसके बाद नॉर्मलाइजेशन 1 ईयर तक। 1 year तक. अच्छा ठीक है, और कॉन्ट्रासेप्शन क्या ले सकती है? मैडम, कॉन्ट्रासेप्शन इसमें जो है, वंस द बीटा एचसीजी लेवल्स आर नॉर्मलाइज्ड, तो फिर जो है, हाँ, फिर तो वो हार्मोनल मेथड्स भी ले सकती है. फिर एंड बिफोर उसका दैट कोई, बिफोर दैट बैरियर मेथड इज द बेस्ट. वेरियन मेथड्स आर बेस्ट। इसमें बेसिकली जब तक लेवल्स नॉर्मलाइज ना हो जाए, इवन आफ्टर दैट आप इसमें इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस नहीं डाल सकते, उसमें नहीं, परफोरेशन कर आपने देना सर. ओरल जो बेसिकली जो हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं वो आप ना दें, क्योंकि इरेगुलर ब्लीडिंग का फिर मिक्सअप हो जाता है उसके सिम्टम के साथ, यस यस और मैम. वेरियन मेथड्स आर द प्रेफरेबल वन। नाउ व्हेन द पेशेंट कंसीव्स इन द नेक्स्ट प्रेगनेंसी, तो उसमें फिर क्या प्रिकॉशंस हैं उसमें, या उसके बाद ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और उसके बाद? मैडम, उसमें ये है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, एक तो उसका अब अर्ली बुकिंग होनी चाहिए प्रॉपर, एंड देर शुड बी प्रॉपर अर्ली डेटिंग स्कैन, एंड टू सी फॉर द स्टेटस ऑफ द प्रेगनेंसी दैट वेदर इट इज अ नॉर्मल प्रेगनेंसी और अगेन इट इज अ मोलर प्रेगनेंसी और नॉट. देन आफ्टर शी हैज डिलीवर्ड, तो उसके बाद इफ प्रीवियसली शी हैड रिसीव्ड कीमोथेरेपी लाइक इन दिस केस, देन शी विल हैव 2 बीटा एचसीजी टेस्ट आफ्टर द डिलीवरी, 1 at 6 weeks एंड 1 at 10 weeks. बट इफ शी हैज नॉट रिसीव कीमोथेरेपी, देन देर इज नो नहीं, नीड हम तो फॉर इस बीटा पेशेंट की एचसीजी बात कर आफ्टर. रहे हैं ना जिसको कीमोथेरेपी मिली हुई थी, यस हम तो मैडम, इसी फिर उसको पेशेंट की आफ्टर, बात कर रहे हैं। यस मैडम, इसको फिर हम आफ्टर नेक्स्ट डिलीवरी जो है 6 week और 10 weeks पे इसके 2 बीटा एचसीजी लेवल्स करवाएंगे आफ्टर डिलीवरी. ठीक है, क्योंकि इसमें फिर रिकरेंस के चांसेस बढ़ जाएंगे, कैसा पेशेंट जो जीटीएन में एंटर हो गया और जिसको हमें कीमो देनी पड़ी। ठीक है, तो यस ये मैडम. था एक जो कि हम आइडियली एक केस को जब लेके चलते हैं, जब पेशेंट हमारे पास होता है या पेशेंट को जो कंप्लाइंट होता है और ये सारी चीजें कर सकते हैं। अब सपोज द अदर यस एंड ऑफ एक्सट्रीम, द पेशेंट इज टोटली नॉन कंप्लाइंट, दूर से आई है, हस्बैंड इज का क्लर्क है, कैन नॉट अफोर्ड मच, और उसमें आप 1 टाइम ही सारी चीजें करके भेजना चाहते हो, तो उसमें क्या ऑप्शंस है हमारे पास? मैडम, उसमें मुझे अब ये थोड़ा समझ नहीं आ रहा था. मैंने इसको सर्च भी किया कि पाकिस्तान में तो कोई मुझे नहीं नजर आया कि रजिस्ट्री है जहां पे ये रजिस्टर होते हैं, हाँ मुझे नहीं, मिला वो नहीं हमारी कहीं तो कोई नहीं ऐसा है, नहीं. लेकिन हम क्या तो करेंगे, जो ग्राउंड रियलिटी है ना वो यही है कि हमारे पेशेंट अब जो अमूमन फॉलो अप नहीं करवाते, हाँ तो जी बहुत सारे ऐसे पेशेंट है। देखो हम तो टर्शरी केयर्स की बात करते हैं ना, लेकिन इवन
जो DHQ लेवल पे जो पेशेंट बहुत दूर दूर से आए होते हैं वो तो नहीं ऐसा करवाते। मैडम मेरे एक मेरा गेस्ट सा है, वो बोल दो मुझे इसका कंफर्म हाँ आंसर नहीं जी जी पता जी बताओ। हाँ जी मैडम। वो जिस एरिया से आई है उसके बिल्कुल करीब जो हेल्थ फैसिलिटी कोई गवर्नमेंट की है वहां हाँ से उसे कांटेक्ट करके तो उसके साथ लाइजॉन किया जाए कि वो मेक श्योर करे कि पेशेंट जो है हाँ अपना फॉलोअप रखे, या वहां पे उसका क्योंकि ये तो टेस्ट तो किया जा सकता है ना, दूर भी किया जा सकता है, तो वहां पे हाँ ये टेस्ट उसका अरेंज किया जा सके और वहां से हाँ टर्शरी सेंटर के साथ जो है वो लाइजॉन रखा जाए। हाँ दिस इज वन थिंग टू डू, और एक अच्छी चीज है कि जो मतलब अगर पॉसिबल हो जाए तो बहुत अच्छा है। ताकि देखो पेशेंट को कंप्लायंट रखने के लिए हमें बाज दफा उसको डोर स्टेप चीजें प्रोवाइड करनी पड़ती हैं, वो खुद यस नहीं मैडम चल के आ सकता, उसको हमें डोर स्टेप जी पे वो प्रोविजन देनी पड़ती है। खासतौर पे एक ऐसी चीज जो कि अगर फर्ज किया गया इसमें इसका वो हो जाता है, इसका रिकरेंस हो जाती है, वो कोरियो में चली जाती है और एनी अदर वेरिएंट ऑफ इट कोई मैलिग्नेंसी, यस उसमें जितना टाइम चलता जाएगा पहले वो इरेगुलर वेजाइनल ब्लीडिंग की सूरत में कन्वर्ट होगा, उसकी प्रेगनेंसी अगली प्रेगनेंसीज भी इफेक्ट होंगी, और उसके बाद अल्टीमेटली मेटास्टेसिस, ये सब चीजों के रिस्क है। और एक ऐसी मेलिग्नेंसी जिसमें बहुत अच्छा क्योर रेट है, तो उसको उसका यस फॉलोअप रखना बड़ा जरूरी है। लेकिन ऐसा पेशेंट जिसमें ये भी पॉसिबल नहीं है, इज देयर अ रोल ऑफ प्रोफाइलेक्टिक कीमोथेरेपी? किसी जमाने में हम ये लगाया करते थे लेकिन आजकल के जमाने में इसका क्या स्कोप है? मैडम नहीं पता ये। ये इसमें इंडिकेटेड है, क्योंकि एक ओके ऐसा मैम पेशेंट हु हैव हाई चांसेस टू लॉस्ट टू बी लॉस्ट फॉर फॉलोअप, या जिसमें हेमरेज ऑफ एंड ऑन ज्यादा होते हैं उसमें भी आप कीमोथेरेपी, लेकिन हम ज्यादातर बेसिकली हम हेमरेज के साथ मरीज को घर तो नहीं भेजते, लेकिन जब जी हम पेशेंट को भेजेंगे हम उसको हफ्ता 2 हफ्ता तो अपने पास रख सकते हैं, शायद इसके बाद पॉसिबल ना हो, जी तो उसको हम कीमोथेरेपी की प्रोफाइलेक्टिक एक डोज दे के भेजें। जी उसके रिस्क जहां जिस ऐसे पेशेंट जिनका रिस्क जिनके रिस्क फैक्टर्स ज्यादा हैं तो उनमें ये इसका रोल डेफिनेटली आ जाता है। और एक तो रिस्क फैक्टर ज्यादा हों जो लॉस्ट फॉर फॉलोअप हो जाएंगे या जिसके दोबारा आने के चांसेस नहीं है हमारे पास, अगर फर्ज किया किसी भी तरीके से हम उसकी हेल्थ केयर फैसिलिटी की कंसल्टेशन अरेंज नहीं कर पाते, अगर वो हो जाए तो सबसे बेस्ट है। क्योंकि ओके इसमें मैडम इसमें ये जो हम प्रोफाइलेक्टिक कीमोथेरेपी देते हैं इसमें बहुत सारे केसेस में अननेसेसरीली दे देते हैं जिसमें एक्चुअली जरूरत नहीं होती, ओके लेकिन हम उसमें कम से कम उस रिस्क को भी मिनिमाइज कर रहे हैं, यानी जो 20% वाला रिस्क है, जो बिल्कुल यस एक्सट्रीम वाला रिस्क है इसमें मेलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन का, उसको हम रिड्यूस कर देते हैं 2-8%। एक ओके प्रोफाइलेक्टिक कीमोथेरेपी से भी टोटल मसला हल नहीं होता, लेकिन अगर हमने उसका रिस्क 12% भी कम कर दिया तो काफी फायदा हो जाता है, लेकिन फिर भी जी 8% मैडम चांसेस तो फिर भी हैं, सो स्टिल द नीड फॉर इट। तो इसलिए इस पेशेंट को हम अगर रेगुलरली एक हम कीमो इसको मेथोट्रेक्सेट का इंजेक्शन लगा के भेज दें और उसको हम कहीं बेशक हमें महीने बाद आके दिखा दें, दो इट विल टोटली बी अगेंस्ट द गाइडलाइंस, लेकिन हमने यस उसकी जो केयर है पेशेंट की उसको उसके हालात के मुताबिक मॉडिफाई करना है। जैसे आइडियली आप यस एंटीनेटल मैडम केयर जब करते हैं तो वो मंथली है फर्स्ट ट्रेमेस्टर में या 28 वीक्स तक, उसके बाद फिर आप फोर्टनाइटली करते हैं, लेकिन वो पेशेंट्स जो नहीं आ सकते उनके लिए मिनिमम जो नंबर ऑफ एंटीनेटल विजिट्स है वो 4 है, 4 इन होल प्रेगनेंसी, हालांकि वो आइडियल तो नहीं है हर यस भी, उसमें बहुत सारी चीजें हो यस सकती है डिटेक्ट ना हो, लेकिन कम से कम मरीज को 4 दफा तो देखा हुआ हो और उसको फिर डिफरेंट ट्राइमेस्टर्स पे डिवाइड कर देते हैं। तो ये भी एक जी वो चीज है जो कि लीस्ट एक्सेप्टेबल है लेकिन इसमें वर्केबल सोल्यूशन है इन सम केसेस जिनका जी बिल्कुल लॉस्ट फॉर फॉलोअप होने के चांसेस होते हैं, तो वहां पे ये हम कर सकते हैं। ठीक है मैडम तो ये तो था जो इसका है जो कि मोलर का या कोरियो का जो हमने सिनेरियो डिस्कस कर लिया। बीटा ECG मैंने बहुत कम लेवल के बताए लेकिन ये हाई लेवल्स के भी हो सकते हैं, यानी जी ये हो सकता है ये जाके मिलियंस में हो जाए, तो उसके हिसाब से फिर उसमें जो उसकी रिस्क स्कोरिंग है जो हाई रिस्क स्कोरिंग है उसमें फिर जो मल्टी ड्रग हम रिजीम देते हैं
उसका भी आपको किसी हद तक पता होना चाहिए कि जो मल्टी ड्रग रिजीम होती है वो क्या होती है उसके। और जो आप ओवेरियन इंसफिशियंसी वाली बात कर रहे थे, वो मल्टी ड्रग रिजीम के साथ ज्यादा पॉसिबिलिटी उसकी होती है एज कम्पेयर टू द सिंगल एजेंट थेरेपी। यस मैडम, और दूसरी चीज ये है कि इसमें जो अब जो नए वेरिएंट्स है, अब इनवेजिव मोल वगैरह की जो चीजें हैं, इनवेजिव मोल इज वन वेरिएंट। कोरियोकार्सिनोमा को तो हम सब जानते ही हैं और इनवेजिव मोल का भी पता ही है, लेकिन जो इसमें जो नई इसमें जो नए वेरिएंट्स हैं जो के प्लेसेंटल साइट ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर्स हैं या एपिथेलॉइड ट्यूमर सेल्स हैं, उसमें ये यस मैम, बेसिकली ये ज्यादा हाई रिस्क स्कोरिंग वाले केसेस आ जाते हैं, यस और इनमें इनका मैम, डिफरेंशियल डायग्नोसिस बड़ा नैरो होता है। यानी मतलब इसका जो है वो डिफरेंशियल डायग्नोसिस में कोई भी हाइड्रोपिक प्रेगनेंसी हो सकती है अदर देन द मोलर प्रेगनेंसी। इसमें बाद दफा मिस्ड अबॉर्शन या कोई भी एटिपिकल जो प्रेगनेंसी है वो वाली चीजें तो होंगी ही होंगी, लेकिन अगर जो लोकलाइज ट्यूमर होता है जैसे इसमें दोनों में जो ये प्लेसेंट्रल साइट ट्यूमर्स हैं वो और एपिथेलॉइड जो ट्यूमर ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर्स हैं, दोनों में ही एक उस तरह से लीगन की तरह से ये अपीयर होता है, यानी वो लीगन नजर आती है हमें यूट्रस के अंदर। सो दैट कैन बी मिस्ड विद एनी इंट्रा यूट्राइन लीगन अदर देन द ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर। लेकिन एक तो उसकी स्पेसिफिक हिस्ट्री और दूसरा ये कि प्रिसीड बेसिकली फॉलोड बाय दैट मोलर प्रेगनेंसी, वो चीजें फिर हाई रिस्क ऑफ सस्पिशन क्रिएट कर देती हैं एंड एसोसिएटेड विद द बीटा ईसीजी लेवल। अब बाज दफा ऐसा होता है कि इन इन पेशेंट्स में जो बीटा ईसीजी लेवल्स हैं सबसे जो मैक्सिमम होते हैं वो कोरियोकार्सिनोमा में होते हैं, लेकिन इनवेजिव मोल हो या जो जो ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर प्लेसेंट्रल साइट ट्यूमर्स जो हैं उनमें भी ये कम होने के चांसेस होते हैं। और प्लेसेंट्रल साइट ट्यूमर में ये भी एक करेक्टरिस्टिक होती है कि ये मायोमीट्रियम के अंदर इन्वेड कर जाता है, और जब मायोमीट्रियम के अंदर इन्वेड करता है तो ड्यू टू इट्स लोकेशन ड्यू टू इट्स डिफरेंट नेचर, क्योंकि ये फिर सिंसिटियो या साइटोट्रोफोब्लास्ट से नहीं निकला हुआ होता एज कंपेयर टू दैट ऑफ कोरियोकार्सिनोमा। कोरियोकार्सिनोमा में ज्यादातर सिंसिटियो ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर्स होते हैं विच आर वेरी रैपिडली डिवाइडिंग एंड विच आर वेरी कीमोसेंसिटिव। ये कुछ इंटरमीडिएट ट्रोफोब्लास्ट से निकलते हैं प्लेसेंट्रल साइट ट्यूमर्स जो हैं, सो दीज आर सेट टू बी कीमो रेजिस्टेंट। अब ये जो कीमो रेजिस्टेंस वाली चीज है इसमें दो तीन चीजें होती हैं। सर्जरी तो अब जाहिर है अगर पेशेंट की कंप्लीटेड पैरिटी हो या एज वाइज भी अगर सूटेबल क्राइटेरिया हो तो हिस्टेक्टमी इसमें एक फाइनल सॉल्यूशन समझा जाता है, लेकिन अगर सपोज के उसमें प्रोवाइडेड के उसमें कोई मेटास्टेसिस ना हो, लेकिन अगर उसमें जैसे इस पेशेंट में जो रिप्रोडक्टिव कैरियर है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, सो वी कैन नॉट थिंक ऑफ दिस हिस्टेक्टमी। लेकिन जो लोकल रिसेक्शन ऑफ द लीजन अलोंग विद हाई डोज कीमोथेरेपी आर द सजेस्टेड रिजीम्स टू बी इफेक्टिव, तो ये दोनों चीजें हैं जो हम इसमें कर सकते हैं। अब जब बहुत ज्यादा हम हाई डोज ऑफ कीमोथेरेपी देते हैं जो कि हम अल्ट्रा हाई रिस्क ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर्स में, प्लेसेंटल साइट ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर्स में, एपिथेलॉइड ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर्स में देनी पड़ती हैं हाई डोज कीमोथेरेपी, जी तो उसमें ये होता है कि जो इधर उधर कहीं पे ट्रोफोब्लास्टिक सेल्स हैं ट्यूमर्स हैं उनकी डीजेनरेशन नेक्रोसिस होता है, एक्सेसिव ब्लीडिंग एट द मल्टीपल साइट्स, सो इट कैन लीड टू जनरलाइज्ड सेप्सिस है और वो सब चीजें ये उसमें हो सकती हैं। और उसमें उसमें जनरलाइज्ड सेप्टिसीमिया की वजह से पेशेंट की मॉर्बिडिटी और मोर्टेलिटी रिस्क हाई हो जाता है, तो इस चीज से बचने के लिए इधर वी स्टार्ट विद द लो डोज कीमोथेरेपी एंड देन वी टाइट्रेट इट टू द हाई डोज प्रेपरेशन। इसमें बेसिकली हमने उसको सेंसिटाइजेशन की और उसके बाद उसको दिया ताकि वो उसका ग्रेजुअल नेक्रोसिस हो। लेकिन दूसरी चीज ये भी है कि इसमें हम हाई डोज कीमोथेरेपी के साथ स्टेम सेल्स ट्रांसप्लांटेशन को भी करें ताकि साथ के साथ रिपेयर होता जाए। और इसमें जो एक ओके और ऑल्टरनेटिव थेरेपी है उसमें जो हम करते हैं वो ये करते हैं कि इम्यूनोथेरेपी का रोल यहाँ भी आ जाता है। तो अगर हम ओवरऑल देखें ना मेलिग्नेंसी से रिलेटेड जितने भी जेनिटल ट्रैक मेलिग्नेंसीज हैं उनमें इम्यूनोथेरेपी
हैज गॉट मच एडवांस, उसमें जो है वो बहुत ज्यादा उसका रोल आता जा रहा है, जिसमें एंटीबॉडीज हम देते हैं, साइटोकाइन इनहिबिटर्स हम देते हैं, और ये बहुत सारी चीजें हैं जो कि उसमें दी जाती हैं। तो सो इज द केस विद कीमो रेजिस्टेंट जीटीएम जो है उसमें, तो वहां यस पे उसमें फिर कम अज कम जो रिस्क है वो मिनिमाइज हो जाता है, यानी उसकी जो कॉम्प्लिकेशन रिस्क है वो मिनिमाइज हो जाएगा। ठीक तो है मैम, इसलिए जो है वो इसको फिर हमें उसके हिसाब से इन चीजों को हमें फिर देखना पड़ता है, और ये सारी चीजें फिर डेफिनेटली ऑन्कोलॉजिस्ट ही डिसाइड कर रहे होते हैं। हमें अगर अपने लेवल पे करना पड़े तो हम उसको जो है वो इसी तरह से मेथोट्रेक्सेट या सिंगल एजेंट वाली की हद तक जो है वो हम कर सकते हैं खुद ही, और ये हमने अपने वक्तों में तो किया हुआ है, हम खुद ही इसमें कीमोथेरेपी दिया करते थे। लेकिन ये है कि इसमें जब ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड केस हो, या जहाँ पे मल्टी ड्रग रिजीम की हो, या कीमो रेजिस्टेंट हो, या बार बार रिकर कर रहा है, तो वो भी वो जो है उसमें फिर आपको ऑन्कोलॉजिस्ट की डेफिनेटली उसको आपने ऑन बोर्ड लेना होता है। यस अब मैम, जो जहां तक अब इसमें हम कहते हैं जेनेटिक जो मॉलिकुलर टाइपिंग की हम अक्सर बात कर रहे होते हैं हर मेलिग्नेंसी से रिलेटेड, तो इसमें एक और चीज होती है कि जैसे हमने एंडोमेट्रियल सीए में जिक्र किया था P53 का जीन टाइप का, कि यस ये मैडम, इसकी एक्सप्रेशन होती है, तो जो जिस एंडोमेट्रियल सीए में P53 जीन एक्सप्रेशन हो जाए वहां पे उसकी प्रोग्नोसिस बड़ा पुअर हो जाता है, चाहे मरीज स्टेज 1A1 में क्यों ना हो। हेलो, हाँ जी वैसा, हाँ ठीक है ठीक। तो इसी तरह से अब ये तो आपको पता है ना कि इसमें इसका जो पैथोजेनेसिस है क्या है, कि मैं वापस आती हूँ जीन की तरफ। पैथोजेनेसिस में बेसिकली जो मोलर प्रेगनेंसी है दैट इज टोटली डिराइव्ड फ्रॉम द पिटर्नल पिटर्न जो है पिटर्नल क्रोमोसोम से, यानी इसमें डबल फादर के जो क्रोमोसोम्स हैं वही डबल होके तो इसमें ये वो कर लेते हैं, क्योंकि जो मेटरनल क्रोमोसोम्स होते हैं वो बेसिकली कोरियोन और एमनियोन की डिफरेंशिएशन के लिए जरूरी होते हैं, लेकिन जो पेटर्नल यानी फादर के जो क्रोमोसोम्स हैं वो सिर्फ कोरियोन ही बना सकते हैं, वो एमनियोन में डिवीजन नहीं कर सकते। दैट इज वाई इफ द जाइगोट कंसिस्ट ऑफ पेटर्नल क्रोमोसोम्स ओनली तो वो सिर्फ कोरियोनिक टिश्यू में ही डेवलप होगा, यानी ट्रोफोब्लास्टिक टिश्यू में ही होगा, उसमें साइटो भी होगा और सेंसिटिव ट्रोफोब्लास्ट भी होगा। तो अगर तो जो कंप्लीट मोल है वो तो होता ही टोटल जो है वो पेटर्नल क्रोमोसोम से पे, चाहे वो एक सिंगल स्पर्म का डबल हो जाए, चाहे वो दो अलहदा अलहदा से स्पर्म जो है जिसको हम डाइस्पर्मी कहते हैं, और जो कॉमन अनकॉमन है एज कम्पेयर टू द सिंगल मोनोस्पर्मी के साथ जो डबल होते हैं, तो दोनों में तरीका जो मैकेनिज्म है वो यही है। जबकि जो पार्शियल है, पार्शियल में चूंकि 1/3 मेटर्नल क्रोमोसोम्स होते हैं और दो जो हैं वो डाइस्पर्मी की वजह से होते हैं, तो इसलिए उसमें एमनियोन और कोनियोन डेवलप हो जाता है, लेकिन पार्शियल क्रोमोसोम्स में अमूमन ड्यू टू दिस क्रोमोसोमल एबरेशंस और उसमें जो डिविएशंस हो जाती हैं फ्रॉम द नॉर्मल क्रोमोसोमल पैटर्न, इसमें एनोमलीज बहुत ज्यादा होती हैं। सो द बेबीज यूजली कैन नॉट सर्वाइव जो पार्शियल क्रोमोसोम्स वाले होते हैं, एंड सिमिलरली इस ट्विन जिसमें नॉर्मल एक फीटस होता है और दूसरी तरफ जो है ये कोरियो वाली या मोलर वाली पिक्चर होती है, उसमें भी एबनॉर्मेलिटीज का रिस्क बहुत ज्यादा हाई हो जाता है। नाउ कमिंग बैक टू दिस पैथोजेनेसिस, अब इसमें बाज दफा ऐसा होता है कि हम क्योंकि बहुत अर्ली अगर ये प्रेजेंट करे पार्शियल तो वो मिस्ड अबॉर्शन की सूरत में भी नजर आता है। अब बाज दफा हमें इनकी डिफरेंशिएशन फ्रॉम द अदर जो प्रेगनेंसी हाइड्रोपिक प्रेगनेंसी है उसके उससे मुश्किल हो जाती है, सो वी कैन टेस्ट फॉर वन जीन, और वो वन जीन कौन सी है, P57। P57 जो72, है वो मेटरनल क्रोमोसोम्स पे होती है, यस मैडम, यानी P57 की अगर एक्सप्रेशन है तो वो मेटरनल एक्सप्रेशन है, वो पेटरनल क्रोमोसोम्स पे नहीं होगा। यस सो एक पार्शियल को कंप्लीट से जो क्योंकि मिस्ड अबॉर्शन जो वो पार्शियल में भी हो सकता है, वो इवन कंप्लीट में भी हो सकता है। एक तो होती है बिल्कुल आपके पास क्लियर कट पिक्चर होती है कि वो स्नो स्टॉर्म अपेयरेंस है, कोई फीटल पार्ट नहीं है, सो इट्स कंप्लीट, वेरी इजी टू डायग्नोज।
लेकिन केसेस होते हैं जो बहुत अर्ली वाले होते हैं, वो मिस्ड अबॉर्शन की तरह से हमें नजर आते हैं, एंड दैट कैन बी कंप्लीट एज वेल एज पार्शियल, मोर सो द पार्शियल। लेकिन उसकी डिफ्रेंसिएशन फिर इस मॉलिकुलर टाइपिंग से हमें पता चलेगी, P57 है तो वो पार्शियल है, P57 नहीं है तो वो कंप्लीट है। अब इसमें जो, अब इससे हट के ये तो था उसका डिफ्रेंसिएशन का। अभी जहां पे बार बार एक प्रेगनेंसी रिकर कर रही है, आई हैव सीन अ केस जिसमें कोई 3-4 दफा जो है वो प्रेगनेंसी मोलर ही हुई। अब इसमें जो बार बार रिकर कर रही होती है, बाज दफा इसमें इसमें भी जेनेटिक वेरिएशंस होती हैं, यानी इसमें भी बेसिकली जेनेटिक कॉज होती है जो कि पेरेंट्स में, दोनों पेरेंट्स में, मदर एंड फादर दोनों में ये हो सकती है। सो वी कैन टेस्ट फॉर दी जीन्स एज वेल। और वहां पे जो रिकरेंट के केसेस होते हैं उसमें ये कुछ पार्ट जो है, जो जो बार बार फेमिलियल क्लस्टरिंग इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, तो इसका मतलब ये है कि देयर इज फेमिलियल प्री डिस्पोजिशन फॉर दिस दिस रिकरेंस या मोलर प्रेगनेंसी। तो यही वजह कि फैमिली हिस्ट्री भी इसमें इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो उसमें उस जीन की स्टडी करना जो है वो भी बेनिफिशियल होता है कि हम देखें कि ये बार बार जो रिकर कर रहा है उसमें कोई उस तरह से उसका जेनेटिक कोई कॉज तो नहीं है। तो ये मतलब ये बताने का ये था कि इसमें ये वाली सारी चीजें आर एप्लीकेबल एज मच एज फॉर जो के हम दूसरी मेलिग्नेंसीज में हम करते हैं, बिकॉज दिस इज वन ऑफ द जेनिटल ट्रैक्ट मेलिग्नेंसी, जैसे हम बाकियों को डिस्कस कर रहे होते हैं, तो इसमें भी इसका इसी तरह से जेनेटिक पोटेंशियल होता है। तो इसमें अब मेरा ख्याल है सो फार हमने, मेरा ख्याल है काफी कुछ हमने कवर कर ही लिया है, तो अब इसमें एक आध क्वेश्चन हम कर लेते हैं। जी, मैं अब आप बताऊं, जो कोई केस वेरिएशन या कोई ऐसा जो केस आपने इसी से मोलर से रिलेटेड, मतलब एक तो जिन्होंने प्रेजेंट किया वो तो ठीक है, लेकिन जो बाकियों में से किसी ने कोई ऐसा केस जो देखा हो जो इस नॉर्मल पैटर्न से हटके हो, या अगर कोई और क्वेश्चन है तो उसको हम देख लेते हैं। मैडम अस्सलाम वालेकुम जी मैडम, वास्टा, मोल में अगर के पेशेंट यंग है उसका इन्वेसिव मोल आ जाता है, क्यों डिफरेंशिएट हम पोरियो को इन्वेसिव मोल से इस तरीके से कर सकते हैं कि इन्वेसिव मोल बहुत ज्यादा लोकलाइज्ड होता है और उसमें बीटा एसिडी लेवल हमें पोरियो कार्सिनोमा से कम मिलेगा, तो मैडम बेसिकली इसमें हाँ, बीटा ईसीजी लेवल कम होंगे। अब इसमें कोरियो को डायग्नोस करने के लिए हमें बहुत ज्यादा इसके हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज की जरूरत नहीं होती, यानी फिर हमें उसमें जो पहले वक्तों में करते थे नहीं डीएनसी जरूर करें, तो वो अब चीज नहीं है। अब इसमें हम बेस्ड ऑन द लेवल्स ऑफ एचसीजी हम इसको देख रहे होते हैं कि जो इन्वेजिव मोल है डेफिनेटली वो डॉपलर फ्लो पे एमआरआई पे हमें पता चल जाता है। इनवेजिव मोल का मतलब है मायोमीट्रियम के अंदर जो लीगन होगी वो हमें नजर आ जाएगी, वो पता चल जाएगी। तो उसमें तो सिंपल ये है, और इसमें ये जो है वो रेजिस्टेंट टू ट्रीट होता है, यानी इसमें वही सारी चीज जो हम अभी डिस्कस करके हटे हैं कि इनवेजिव मोल हो या कोई भी लोकेलाइज ट्यूमर इन टर्म्स ऑफ प्लेसेंटल ट्यूमर, प्लेसेंटल साइट ट्यूमर, या बाज प्लेसेंटल साइट नोड्यूल भी होती हैं जो कि उसकी एक कैटेगरी में आ जाती हैं, तो ये सारे वो हैं जो मायोमीट्रियम के अंदर इन्वेड कर चुके होते हैं। और चूंकि इनका ओरिजिन साइटो या सिंसिटियो ट्रोफोब्लास्ट से नहीं होता, ये इंटरमीडिएट वाले ट्रोफोब्लास्ट से निकलते हैं, सो इस वजह से ड्यू टू द इनहेरेंट करेक्टर ऑफ दैट इंटरमीडिएट ट्रोफोब्लास्ट दीज आर सेट टू बी कीमो रेजिस्टेंट। तो इसलिए इसमें जहां हम जिस डोज में दे रहे होते हैं, जो बॉडी वेट के हिसाब से कीमोथेरेपी की डोज दी जाती है, तो वॉट एवर वी आर गिविंग हम उसमें ये इसका रिएक्शन बहुत स्लो होता है और इसमें रिकर करने के भी चांसेस होते हैं। सो बेटर गो फॉर सर्जरी इफ फैमिली कंप्लीटेड, बट इन अ यंग एज पेशेंट द केस इज रियली चैलेंजिंग, कि उसमें फिर हमें बहुत हाई डोज पे जाना पड़ता है, कीमोथेरेपी की हाई डोज पे जाना पड़ता है, और फिर उसके साथ अब हाई डोज की जो वो हम सारे अभी कॉन्सिक्वेंसेस अभी डिस्कस करके हटे हैं कि उसमें हाई डोज को फिर आप पहले प्राइम करें या सेंसिटाइज करें विद द लो डोज, हम उसको थोड़ा सा लो डोज रिजीम के साथ चलते हैं फिर उसको हाई डोज देते हैं। तो उसमें उसके जो है वो सारा, अब ये तो ऑन्कोलॉजिस्ट ही ज्यादा इसमें बेसिकली बेहतर वो कर सकते हैं कि वो कितनी डोज देते हैं या उसका रिजीम्स बेसिकली क्या होती हैं। तो उसमें या तो वो हम दें या फिर इम्यूनोथेरेपी जो अब अवेलेबल है और जो होती है तो वो भी हम दे सकते हैं, एंड दिस इज अवेलेबल इन आर कंट्री एज वेल।
ये शौकत खानम वगैरह में अवेलेबल है। अब और भी किसी सेटअप में हो वो मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन शौकत खानम में तो है। इम्यूनोथेरेपी अब दी जाती है, इम्यूनो सप्रेसिव एजेंट्स और ये सारी चीजें ये हम दे सकते हैं। तो वो फिर इसका जो है वो, या फिर लोकल रिसेक्शन ऑफ दैट पर्टिकुलर एरिया, यानी आप उसका जो थोड़ा बहुत वो वाला हिस्सा है उसको आप लोकेट करके एमआरआई से, डॉपलर फ्लो से, तो आप उतना एरिया रिसेक्ट कर सकते हो। तो ये तीन चार चीजें हैं जो कि इसमें डेफिनेटली ट्रीटमेंट काफी मुश्किल होती है, लेकिन ये तीन चार चीजें हैं जो हम इन केसेस में कर सकते हैं एज एज अ फाइनल सोल्यूशन। ठीक हाँ है जी मैडम, थैंक यू मैडम। ये फॉलो अप बिल्कुल जो था जीटीएन का, उसमें फीगो के अकॉर्डिंग तो यही है कि मंथली करवाएं फॉर 12 मंथ्स, उसके बाद उन्होंने कोई कमेंट नहीं किया हुआ। तो मैडम हाँ, यही वाला फॉलो लेकिन करें या कुछ और? मंथली, हाँ बेसिकली यही है कि मंथली फॉर आप 6 मंथ्स के लिए करते हो, फिर 3 मंथली फॉर अनदर 1 ईयर, फिर 6 मंथली फॉर अनदर 1 ईयर, फिर ईयरली जो है वो उसको 10 ईयर्स के लिए आप करते हैं, तो इस तरह से। ठीक लेकिन इसमें बड़ी वेरिएशंस पाई जाती हैं, जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो अथॉरिटीज हैं, उनके डिफरेंट प्रोटोकॉल हैं। लेकिन एक्चुअली जो आप पोस्ट इवैक्यूएशन जो आप करते हैं वो 1 to 2 वीक्स का इंटरवल जनरली एक्सेप्टेबल ही होता है। आप 1 वीक करवा लें अगर बहुत ज्यादा रिस्क स्कोरिंग ज्यादा है, वरना आप फोर्टनाइटली भी करवा सकती हैं। अगर बेस लाइन बीटा ईसीजी कम थे तो फोर्टनाइटली भी ठीक है, लेकिन अगर बेस लाइन बीटा ईसीजी जैसे इसमें बहुत ज्यादा थे, तो बेस लाइन बीटा ईसीजी जो है वो अगर बहुत ज्यादा हो तो फिर उसमें वीकली करवाना पड़ता है। तो ये चीजें हैं जो आप उसको थोड़ा सा, और फिर अकॉर्डिंग टू द अवेलेबिलिटी ऑफ सर्विसेज, अकॉर्डिंग टू द कंप्लायंस लेवल ऑफ दैट पेशेंट, जो हमने उसके डिफरेंट सिनेरियो डिस्कस कर लिए, तो उसके हिसाब से फिर आप इसको मॉडिफाई आगे पीछे कर सकते हैं। लेकिन हम जो इस वक्त बात कर रहे हैं वो एक स्टैंडर्ड रिजीम की है, कि स्टैंडर्ड तरीके से हम इसको कैसे करते थैंक यू मैडम। हैं। मैडम मैडम अभी डॉक्टर ने क्वेश्चन किया कि हाउ कैन वी डिफरेंशिएट इनवेसिव वर्सेस कोरियो कार्सिनोमा, क्योंकि मैडम देखें एग्जाम में ना 2 दफा ये सिनेरियो आया है, एक दफा आया है इनवेसिव और एक दफा कोरियो। तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि ऑन विच बेसिस वी आर डिसाइडिंग दैट इट इज इनवेसिव और इट इज कोरियो देखो, कार्सिनोमा। एक अब हम कोरियो को कैसे डायग्नोज करते हैं, बाय एक तो हम करते हैं सीरम मार्कर्स पे, यानी जो कि इसका बीटा ईसीजी लेवल्स है। दूसरा होता है हिस्टोलॉजिकल डायग्नोसिस पे। हिस्टोलॉजिकल डायग्नोसिस पे हम अमूमन नहीं जाते, ठीक है ना। जी उसमें जब आप डीएनसी करके टिश्यू लें तो आपको विलाय के बगैर ट्रोफोब्लास्ट सारे नजर आ जाएंगे। जो इन्वेजिव मोल है उसमें विलाय कभी कभी नजर आ सकते हैं, बट देयर मे बी इररेगुलरली स्कैटर्ड सेल्स एज वेल, जो ट्रोफोब्लास्ट वाले हैं। मोर ओवर ये मायोमीट्रियम के अंदर होता है, इन्वेजिव मोल उसको इसीलिए कहा जाता है कि ये मायोमीट्रियम के अंदर इन्वेड कर जाता है। कोरियो मायोमीट्रियम के अंदर अमूमन इन्वेड नहीं करता। तो इन और दूसरा ये कि इन्वेजिव मोल के बीटा ईसीजी लेवल आर लेस एज कंपेयर टू जो है वो उसमें एज कंपेयर टू दैट ऑफ कोरियोकार्सिनोमा। तीसरी चीज ये है कि जब लोकल इन्वेजन आपने देखनी है तो फिर एमआरआई विद कंट्रास्ट करवाएं, एमआरआई विद कंट्रास्ट, उससे आपको एग्जैक्टली हर चीज पता चल जाएगी। तो ये वो चीजें हैं जिन पे फिर आपने डायग्नोसिस करना है। तो इमेजिंग स्टडीज, सीरम मार्कर्स एंड हिस्टोलॉजिकल डायग्नोसिस, ये हैं जो के जो है, क्योंकि जो कोरियो कार्सिनोमा है उसमें शीट्स ऑफ सिंसिटियो एंड साइटोट्रोफोब्लास्ट, मोर ऑफ सिंसिटियो ट्रोफोब्लास्ट, मैडम ये इन्वेड नहीं करता मायोमेट्रियम में? ये अमूमन इन्वेड नहीं करता। जो इन्वेजिव मोल है वो लोकलाइज्ड होगा, उसमें या जी तो कोई वो एक लीजन की तरह से नजर आएगा, जैसे बाज दफा कोई डीजनरेटिंग पॉलिप होता है, या उस तरह से मतलब इंट्रा यूट्राइन एक लीजन की तरह से हमें नजर आएगा, और ये मायोमीट्रियम के अंदर इन्वेड कर जाता है। जो फिर हमें, अब जितनी भी मायोमीट्रियल के अंदर इन्वेजन जाए ये हमेशा बेहतर हमें नजर आती हैं बाय एमआरआई विद कंट्रास्ट। और एमआरआई विद कंट्रास्ट जो है वो हमें एक जो है उसकी ग्रेडिंग ऑफ एंडोमेट्रियल सीए और एडिनोमायोसिस, ये भी वो दो चीजें हैं जिनमें मायोमीट्रियल इन्वेजन हो जाती है। तो इसलिए इन सारी चीजों में जो एमआरआई विद जो है कंट्रास्ट, वो फिर हमारे लिए ज्यादा बेहतर इमेजिंग स्टडी रह जाती है। ठीक है।
और डॉक्टर आपने जो प्रोग्नोस्टिक फैक्टर बताया उसमें आपने जो फर्स्ट प्रेगनेंसी ली उसमें मुझे तो ये लगता था कि जैसे जो प्रेगनेंसी अभी चल रही है भले वो एंड अप किसी पे भी हो उसके ऊपर हमें रिस्क स्कोरिंग करनी है या पिछली प्रेगनेंसी के ऊपर रिस्क स्कोरिंग करनी है। नहीं, बेसिकली जो ज्यादा आपका रिस्क स्कोरिंग वाली चीज है ना, वो जीटीएन से रिलेटेड होती है, जीटीएन जी से। लेकिन आप रिस्क असेसमेंट बेसिकली अदरवाइज वैसे ही, क्योंकि जो आपकी जो रिस्क स्कोरिंग है ना, वो आ जाती है जब आपने जीटीएन लेवल कर दिया। लेकिन जो इनिशियल हम रिस्क स्कोरिंग की बात करते हैं ना, वो रिस्क असेसमेंट एज ऑन हिस्ट्री या एग्जामिनेशन या बीटा ईसीजी लेवल, वो एक जनरल होती है। वो उसमें एग्जैक्टली फिगो क्राइटेरिया के मुताबिक आप ना भी करें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे जो मैं बात कर रही थी कि हम जब प्रोफाइलेक्टिक कीमोथेरेपी हम देते हैं तो उसमें रिस्क असेसमेंट पेशेंट की करके देते हैं। इसमें रिस्क फैक्टर ज्यादा हैं तो इसको हम दे के भेजें, इसमें रिस्क फैक्टर कम हैं तो इसको हम ना दे के भेजें। तो ये वो है जो कि हम बेसिकली जो जो इसके फैक्टर्स को देख के, और चूंकि हमें पता है कि पहली प्रेगनेंसी ये है और ये उसके बेसिकली रिस्क फैक्टर हो जाएंगे उस वक्त, क्योंकि जब हम इवैक्यूएशन करेंगे तो उसकी हिस्टोपैथोलॉजी की रिपोर्ट पे पता चलेगा ना ये मोलर है या उसमें है ये कोरियो है। और अमूमन जो स्नो स्टॉम अपेरेंस है वो मोलर में होती है, कोरियो में ये कम होती है। कोरियो में ये एक मैस की तरह से हमें नजर आता है, क्योंकि हाइड्रोपिक विलाय नहीं होते, हाइड्रोपिक डिजनरेशन ऑफ कोरियोनिक विलाय नहीं होती कोरियो में, तो इसलिए उसमें स्नो स्टॉम अपेरेंस भी नजर नहीं आती, यूजुअली नजर नहीं आती। लेकिन फाइनल कंफर्मेशन इज ऑलवेज ऑन हिस्टोपैथोलॉजी। तो हम बेसिकली पेशेंट की एक रिस्क असेसमेंट बेस्ड ऑन हिस्ट्री, इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो फिर उस पर कर लेते हैं, जिसमें बीटा ईसीजी लेवल्स भी हैं, ये भी हमें पता है कि कितना अर्सा पहले और ये टर्म प्रेगनेंसी के बाद हुआ या पहली मोलर प्रेगनेंसी थी उसके बाद हुआ। तो ये ओवरऑल जो हमें फैक्टर पता है, और हमें हमने चाहे ना भी उसमें अभी और जो हमने करवाए हैं इसके टेस्ट, हमें पता है कि उसके कोई मेटास्टेसिस भी नहीं है, तो हमें ओवरऑल पता है कि ये लो रिस्क फैक्टर में आ जाता है। लेकिन अगर आप उसके हिसाब से पहले करके उसकी रिस्क स्कोरिंग भी कर लें तो उसमें कुछ मसला नहीं है, बट स्पेसिफिकली इट इज रिलेटेड विद द फिगो क्लासिफिकेशन ऑफ रिस्क स्कोरिंग व्हेन जीटीएन हैज बीन लेबल्ड। ठीक है, जब थैंक यू मैम। जीटीएन यानी नियोप्लेसिया जब वो लेबल हो गया तो आपने वो रिस्क स्कोरिंग करनी है फॉर द पर्पज ऑफ ऑनवर्ड कीमोथेरेपी। ठीक है, जी जी लेकिन आ गए। चूंकि वो इवैक्यूएशन के टाइम पे हमने कुछ डिसाइड नहीं किया हुआ कि अभी हमने कीमोथेरेपी देनी है या नहीं देनी, इसलिए उसमें रिस्क स्कोरिंग आप ना भी करें तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। वो आप कीमोथेरेपी डिसाइड करेंगे हिस्टोपैथोलॉजी के बाद, उसके सीरियल लेवल्स के कैसा उसका ट्रेंड रहता है उसके बाद। इज इट क्लियर? क्लियर। फीगो की क्लासिफिकेशन जो रिस्क स्कोरिंग वाली है वो जीटीएन लेबल करने के बाद एप्लीकेबल होती है ज्यादा। ठीक है, क्योंकि हमने फिर कीमोथेरेपी उसे रिस्क स्कोर के मुताबिक देनी होती है। 6 से नीचे है रिस्क स्कोर तो सिंगल एजेंट, 6 से ऊपर है तो उसमें हम देते हैं ये मल्टी एजेंट, और अगर ये 12 से ऊपर हो जाता है तो वो अल्ट्रा हाई रिस्क में आ जाता है, जिसके जिसमें जिसमें आगे से फिर मजीद उसकी सब डिवीजन होती है कि ये, क्योंकि ऐसा पेशेंट जो होता है जो कि 12 से ऊपर चला जाए, ये अमूमन अगर टेम्परेरीली अरेंज, हेलो बस टाइम, हाँ जी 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 हाँ जी जी हाँ जी ठीक, हाँ जी नहीं, हाँ ठीक है, नहीं अब तो शायद वो प्लान में नहीं रहा। ठीक है, चलो ओके ओके, ठीक है, तो मेरा ख्याल है ये पॉइंट तो क्लियर अब हो जाना चाहिए। ठीक है, चलें, अब अगर और कोई क्वेश्चन नहीं तो हम फिर मैडम इसको एक एंड क्वेश्चन है, करें। जी जी मैडम एक क्वेश्चन है। लास्ट वीक हमने मैडम, एक क्लास ली थी क्वेश्चन पूछना है पीपीटी मैंने उन पे, अभी। तो जी मैडम उसमें मैडम वो जो लास्ट वीक हमने क्लास ली थी ना पीसीओ की, हाँ जी हाँ जी तो मैडम उसमें आपने टेस्टोस्टेरोन लेवल 90 बताया था, तो क्या ऑप्शन बताया मैंने उसकी था? ट्रीटमेंट की थी 90 अच्छा, 90 टेस्टोस्टेरोन लेवल्स, अच्छा 90 ठीक है। जी। वो तो मैडम फिर हमने 90 तो सिर्फ इसलिए बताया था कि उसमें एक रेस लेवल का आपको पता होना चाहिए, रेस लेवल कैन बी एनी अबव द कट ऑफ लेवल्स।
ठीक है ना, इसलिए जो है वो उसमें 98 लिमिट है, वो 95 भी हो सकता था, 70 भी हो सकता था, स्टिल इट वाज रेज्ड। तो वो एक एक एवरेज लेवल था जो बस बता दिया, क्योंकि वो रेस लेवल को ही शो करना था, क्योंकि नहीं उसमें मैडम, पूरा मैं ये केस। हाँ जी। मैडम मैं ये पूछना चाह रही थी कि उसमें फिर हमने DHEAS कराया था तो वो नॉर्मल दे दिया था, और फिर हमने ये कहा था कि हम इसको एंड्रोजेंस दे देंगे, तो मैडम इसमें ऐसा पॉसिबल है कि विदाउट ओवेरियन और एड्रिनल ट्यूमर टेस्टोस्टेरोन लेवल्स रेज्ड हो? क्योंकि जो हमने पढ़ा है मैडम उसमें कहते हैं मोर देन 5 है तो वो PCOS से बाहर निकल आता है, अब ट्यूमर्स की तरफ चला जाता है टेस्टोस्टेरोन, तो ये पूछ रही थी मैडम नहीं, मैं। मेरा ख्याल है 5 आप नहीं सही बता रहे हो, क्योंकि जो इसकी अब लैब वैल्यूज बड़ी फर्क होती हैं, तो जो टेस्टोस्टेरोन लेवल्स हैं उसका 5 तो लिमिट नहीं होती, क्योंकि अगर आप इसमें पढ़ें, अगर आप रिपोर्ट्स को भी अगर पढ़ें, तो उसमें टेस्टोस्टेरोन लेवल बिल्कुल चाइल्डहुड से लेके पोस्ट मेनोपॉजल तक के होते हैं, मेल फीमेल के भी अलग अलग मेंशन होते हैं। सो यू हैव टू सी द कट ऑफ लेवल्स अकॉर्डिंग टू द एज लिमिट ऑफ दैट पेशेंट। तो इसलिए जो है वो इसमें मतलब अब अदर देन दो एड्रिनल से प्योरली वो बन रहे होते हैं, ठीक है ना, बट इट कैन बी फ्रॉम द पेरिफ्री, इट कैन बी फ्रॉम द ओवेरियन। ओवेरियन से सबसे कम इसका सोर्स होता है, लेकिन पेरिफ्री से मिक्स्ड होता है। और DHEAS लेवल जो है वो अगर सबसे ज्यादा रिमार्केबली रेज्ड हों तो वो प्योरली फ्रॉम एड्रिनल ओरिजन होते हैं। तो यही वजह है कि अगर बहुत ज्यादा हाई लेवल्स हों तो फिर आप उनकी फर्दर स्टडीज पे भी चले जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप उसको, मैडम क्योंकि 5 आई डाउट कि ये 5 है जो जो आप 5 कह रही हो, इसलिए थोड़ा सा उसकी एक तो ये, दूसरी बात ये कि जब हम इसमें जो कट ऑफ लेवल्स भी या जो अपर लेवल भी जो हम बता रहे होते हैं, उसमें यूनिट्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, डिफरेंट लैब्स के यूनिट्स जो होते हैं जिसमें वो मेजर कर रहे होते हैं डिफरेंट हॉर्मोन्स, वो फर्क होते हैं। अब जैसे प्रोलैक्टिन लेवल है वो 25 तक हमें पता है कि ये अपर नॉर्मल लिमिट है, लेकिन बाज दफा ये 350 तक भी होते हैं, तो यूनिट फर्क है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट। तो इसलिए उसको भी हमें मद्देनजर रखना चाहिए, एज वाइज उसके यूनिट्स और कट ऑफ ऑफ दैट फॉर दैट लैब जो है। कट ऑफ में बहुत ज्यादा फर्क नहीं होता अगर सेम यूनिट में मेजर किया हो तो, डिफरेंट लैब के तकरीबन मिलते जुलते ही हैं। तो मैडम हम उसको DHEAS उस पेशेंट में नॉर्मल हो गया था, तो हम मैं ये पूछना चाह रही थी कि इज इट पॉसिबल कि टेस्टोस्टेरोन लेवल्स मे बी रेज्ड विदाउट एनी ट्यूमर? विदाउट एनी ट्यूमर? हाँ, मतलब जी पॉसिबल तो है, अगर देखो ग्रॉस अगर PCO जो होता है तो उसमें भी टेस्टोस्टेरोन लेवल तो रेज हो सकते हैं, और इफ इट इज पेरिफेरल कन्वर्शन जैसे इन वेरी ओबीज पेशेंट्स, और मेरा ख्याल है जहां तक मुझे याद है उसका BMI भी ज्यादा ही था पेशेंट का, 35 तक का, जी तो जी उसमें पेरिफेरल कन्वर्शन इज अनदर सोर्स, और थोड़ा सा फ्रैक्शन उसका एड्रिनल से भी आ सकता है। तो विदाउट एनी ट्यूमर इट इज पॉसिबल दैट टेस्टोस्टेरोन कैन बी रेज्ड, ठीक है। और बाज दफा एंड्रोजन लेवल तो हम जो हॉर्मोन्स भी दे रहे होते हैं ना, ये बाज दफा उसका भी नतीजा होता है, सो दैट इज अनदर थिंग। हॉर्मोन्स भी या कुछ जैसे आप इसके प्रोजेस्टोजन की कर लें, फर्स्ट जनरेशन एंड द सेकेंड जनरेशन प्रोजेस्टोजन, इनके मेटाबोलाइट्स आर मोर एंड्रोजेनिक इन नेचर, तो ये भी जो चीज है ये बार दफा चीजों को वर्सन कर रही होती है, सिचुएशन जो है वो उसको वर्सन कर रही होती है। इसी तरह से थर्ड जनरेशन एंड फोर्थ जनरेशन आर मोर थ्रोम्बोजेनिक इन नेचर, तो वो भी जो है वो चीजें हमें, ये सिर्फ हम एक मतलब ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं बता सकते कि ये जो है ये कहाँ से इसका सोर्स है या इसका क्या है, इसमें सारा हमें पूरा हिस्ट्री को, पूरा उसके इन्वेस्टिगेशन पैटर्न को, और इन्वेस्टिगेशन उसके हिसाब से होती है, उसके पेशेंट की क्लिनिकल पिक्चर, ये सारी चीजें हैं जो हमने उसमें वो करनी होती है, और हमेशा इसमें वेरिएशंस भी होती हैं। देर इज नॉट अ सिंगल लेवल, किसी भी हार्मोन का सिंगल लेवल नहीं होता, और इसमें हमेशा एक वेरिएशन, एक रेंज पाई जाती है, तो उस रेंज में किसी में कम किसी में ज्यादा होती है नॉर्मली एंड फिजियोलॉजिकली, ठीक है। ठीक है मैम, थैंक्स चलिए जी, मैम। अब नेक्स्ट टाइम आपने क्या पढ़ना है? मैम प्लीज, ये जो आपका आज का लेक्चर हुआ है PCOS का, आपको क्या यूट्यूब पे था अपलोड कर दूँ जी मैम? आज का लेक्चर आपका, आज का लेक्चर और जो PCOS बेटा? वाला वो लेक्चर है वो तो यूट्यूब पे इमरान साहब को नहीं आप है? कहें, जी वो तो मैम, इमरान साहब ही कुछ करेंगे, वो मैं तो नहीं करती ना, वो तो वही उसको फैसिलिटेट कर रहे होते हैं।
ठीक है, तो है नेक्स्ट आप लोगों ने क्या पढ़ना? हेलो, अस्सलाम वालेकुम मैडम। जी वास्तव, मैडम एक हमारे पास ना पेशेंट ओपीडी में आते थे, उसको रिकरेंट ये हो रहा था। तो मैडम रिकरेंट की कॉज क्या हो सकती है? उसके बाद उसका फॉलोअप भी चलता रहा है, फॉलोअप के बाद भी वो क्लियर हो जाती थी उसका। फिर बीच में जो लास्ट थर्ड हुआ था ना ये मोलर, उसके बाद उसका पूरा फॉलोअप गया है। उसके बाद उसने 6 1 साल तकरीबन 10 महीने का उसका गैप बीच में गुजरा है, फिर वो प्रेगनेंटी प्रेगनेंट हुई। उसके बाद फिर दोबारा उसको मोलर हुआ है, और फिर दोबारा उसका फॉलोअप के बाद फैमिली हिस्ट्री फैमिली हिस्ट्री में मैडम किसी को भी ऐसे मोलर नहीं था। उसके ठीक है थायराइड बेसिकली के भी टेस्ट ठीक थे, लेकिन अब काउंसलिंग में मैडम उसको क्या बताएं कि उसको दोबारा जो मोलर मैं ना अभी हो? बात कर रही थी ना कि जी जो रिपीटेडली यानी जितना जितनी ज्यादा मोलर प्रेगनेंसी का नंबर हो जाएगा उतने ही उसके रिकरेंस के चांसेस भी ज्यादा हैं। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल। तो इसीलिए इसीलिए अब चूंकि इतने अगर ये बार बार ये रिकर कर रहा है और कोई भी नॉर्मल प्रेगनेंसी दरमियान में नहीं है बिल्कुल नहीं, उसके पास है ही नहीं तो अलाइव। स्ट्रॉन्गली आई विल फेवर फॉर द पेरेंटल कैरियोटाइपिंग, क्योंकि इसमें जी कुछ जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशंस होती हैं, कुछ जीन्स ऐसे होते हैं जो जी कि जी एक KDA के नाम से है, अब दूसरा मुझे याद नहीं है। तो ये कुछ जीन्स ऐसे होते हैं जो कि इसको जो है वो प्रीडिस्पोज करते हैं। मैडम फिर इसको मतलब ये तो प्रैक्टिकली हमारे पास ओपीडी में पेशेंट आ रही है, तो इसको हाँ हम जी क्या हाँ, कहाँ मतलब भेजें इसमें कि इसमें तो कैरियोटाइपिंग के फिर लिए? जो है ना इसमें देखो फिर फर्दर इसमें तो बेसिकली जो होते हैं इनके फर्दर फीटल मेडिसिन के या उस तरह के लोग उनके पास फिर भिजवा देना चाहिए, क्योंकि इसमें अब जो है कैरियोटाइपिंग का रोल अब आ जाएगा जब इतना जो है, क्योंकि अगर स्पोरेडिक एबॉर्शंस के बाद भी इवन चांसेस मैडम ये होती है फोर्थ कि प्रेग टाइम उसका रिकरेंट हाँ ये फोर्थ हाँ मोलर हुआ है। फोर्थ टाइम, और इसमें कोई एक दफा भी नॉर्मल प्रेगनेंसी नहीं है, कोई एक दफा भी नॉर्मल एबॉर्शन यानी जिसमें फीटस बन गया हो और सारा कुछ हो वो नहीं है, तो फिर नहीं है इसको मैडम, कैरियोटाइपिंग का जरूर होना चाहिए। फिर हम इसको कहाँ लाहौर का कोई सेटअप, कराची का, मतलब कैरियोटाइपिंग के लिए कहाँ मैं उसको मतलब कैरियोटाइपिंग तो काउंसलिंग मेरा ख्याल करूँ? है शौकत खानम से, आप कहाँ से हो? मैडम मैं चिन्योट से बेसिकली। हाँ तो ठीक है, इसमें हाँ शौकत खानम वगैरह से भी हो जाता है, आगा खान से भी हो जाता है कैरियोटाइपिंग पे जो है। मैम पहले कैरियोटाइपिंग तो तो अगर आप पेरेंट्स ही दोनों पेरेंट्स के होने चाहिए। अब पेरेंट्स कैरियोटाइपिंग में के, अब बेसिकली जो डिफरेंट होते हैं ना, अब इसमें ये नहीं कि कैरियोटाइपिंग ऐसे ही हो जाए। जी कैरियोटाइपिंग में तो कहेंगे 46XX है या 46XY है, ये कैरियोटाइपिंग कहलाती है। लेकिन इसमें बड़ा जो है ना वो जेनेटिक स्टडीज एंड स्पेसिफिक स्टडी फॉर सर्टन जीन्स, यानी जी आप ये कहोगे कि इसमें ये जो है वो खास तौर पे ये जीन स्टडी करने की जरूरत है, तब जो है वो इसमें पता चलेगा। बट आई विल लेट यू नो, मैं मुझे इसमें जरा सर्च कर लेने दो कि इसमें ये कहाँ पे मसला हल हो सकता क्योंकि मैं उस इसके लिए है। मुझे भी खुद होता है कंसर्न पर्सनली कि वो फोर्थ हाँ नहीं टाइम हो रहा है, वो डेफिनेटली बार बार तो हाँ हमारे पास ठीक आ है जाती है, और हाँ सही वे में हम उसे कैसे काउंसलिंग करें कि अब वो नेक्स्ट टाइम मतलब हम उसको कहते हैं 1 साल का गैप रखे, 1 साल का गैप उस बेचारे ने रखा, फिर दोबारा उसको फोर्थ टाइम मोलर हुआ है, तो सही हाँ। वे में उसको कौन से हम राइट वे में काउंसलिंग करें कि वो अपना ये टेस्ट आप करवाए? उसको जो है वो फॉलिक एसिड, जाहिर है वो तो सारा कुछ आप कर ही रहे वो तो होगे, मैडम सब कुछ हाँ करी, फॉलिक एसिड सब ले कुछ रही बस सारा। ठीक है। इसको जो है ना जरा लेट मी वर्क आउट के इसमें कहाँ पे कोई ऐसा सेटअप है जहाँ पे इसको इवेल्युएट, बेसिकली तो इवेल्युएशन की पहले जरूरत है, मैनेजमेंट तो बाद में जी आती है। जी ठीक जी है मैडम तो वो फिर मैडम आप उस सेशन में आईवीएफ मैम ये रिकमेंड अगर कर आप सकते ही हैं कि गई मैम लेबोरेटरी अगर में हम दोबारा प्रॉपरली इसको कैरियोटाइपिंग, एम्ब्रियो? हाँ वो एक डेफिनेटली एक वो भी ऑप्शन है, IVF ICSI का भी एक ऑप्शन है, लेकिन उसमें पहले पूरा प्री जेनेटिक डायग्नोसिस करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें अगर वही फर्ज किया, क्योंकि जैसे IVF या ICSI में भी एक स्पर्म और एक ओवम को ही मिलाते हैं ना, तो जी अगर बिल्कुल ओवम और ऐसी ही बात। स्पर्म के अंदर वो जेनेटिक वेरिएशन होंगी तो स्टिल इट विल रिजल्ट इन दैट, तो उसमें फिर PGD के साथ जो है वो ये मैनेज हो सकता है। तो मतलब हमारे यहाँ पे मीर लतीफ में भी ये पूरा सेटअप तो है, ये इसका PGD का भी है और ये जो है IVF ICSI का भी है, तो आप यहाँ भी भेज सकते हो। लाइफ में जो है डॉक्टर हारून लतीफ है उनके पास आप भेज सकते हो। ठीक है
मैम अगर कैरियोटाइपिंग में भी दोबारा वही आती है तो फिर आईवीएफ का ऑप्शन फिर बेस्ट है इसके लिए, है ना? आप ये कह रही है ना हाँ मतलब अगर वही ना, पहले पीजीडी करना पड़ेगा ना, ताकि वो कोई ऐसी वेरिएशंस तो नहीं है, फिर ही उसमें मतलब वो उसको कैरी ऑन करेंगे ना फिर। लेकिन बहरहाल ये सारी ऑप्शन यहाँ हमारे सेटअप में अवेलेबल है, ठीक ठीक है। है मैम। चलो जी, अब अगली दफा के लिए फिर मैं ही सिलेक्ट कर लेती हूँ एचआईवी, क्योंकि एचआईवी एक वो वाला प्रॉब्लम है जो कि जिसको हम ओवरलुक कर देते हैं, वी डोंट स्क्रीन फॉर इट, और बास पेशेंट जो है वो अनरिकग्नाइज ही चले जाते हैं विद द मल्टीपल इन्फेक्शन, और उसमें जो एचआईवी के साथ जो प्रेगनेंट, अब इसके बारे में अवेयरनेस भी काफी बढ़ रही है, तो इसलिए जो है ना वो इसको इसको अब कर लेते हैं। ओके, ये आपके मैम एग्जाम एच के जी आई वी को जी मैम पढ़े कहाँ से? मैम पढ़े कहाँ से एच क्या आई वी को? एच आई वी को पढ़े कहाँ से? एच आई वी को पढ़े कहाँ से मैम? एचआईवी को पढ़ें कहाँ से, ये भी एक सवाल है। अब इसमें मेरा ख्याल है गाइडलाइन तो आप कोई आरसीयूजी की देख लो, या जो फीगो की होती है वो देख सकते हो, ईसीजीओ की देख सकते हो, ज्यादातर तो यही गाइडलाइंस होती हैं। और एचआईवी के बारे में तो डब्ल्यूएचओ की बहुत सारी गाइडलाइंस है, बड़ी लंबी चौड़ी गाइडलाइंस, क्योंकि डब्ल्यूएचओ तो इन कॉम्युनिकेबल डिजीजेस पे बहुत ज्यादा जो है वो काम करता है। ठीक है, तो इसको फिर नेक्स्ट टाइम कवर कर लेते हैं, ठीक है। चलो जी, ओके, अल्लाह थैंक हाफिज। यू। आप लोगों का एग्जाम कब है? 15 अक्टूबर, 15 अक्टूबर, कब? 16 अक्टूबर। 15th अक्टूबर, ठीक, यस। ओके। थैंक यू।